is going to make in near future. And we always try to help our students, student developers, to provide with providing them some events, technical sessions, meetups, hackathons, and all those stuff. So be ready with a lot of things will be covered with you, and you all will be enjoying this journey, and you all will be really learning something new each and every time, each and every event. And the last question you might have is, who are members of it? I've just showed a picture of our DSC UVPC team. We have 5 core team members and 1 myself as a DSC lead. And with that, you all are now a members of it. You all have a specific goals. You all will be working for yourself. You all will be building yourself. And also, you can share your knowledge with others. It's not limited, just DSC lead or DSC team will provide you with sessions. You can take a part, you can be a part of change. So let's go to the next point. And I have just explained that you all are now a members of community. So you might have questions like, what are the benefits of being in a part of community? What are the benefits that I will be getting through DSC UVPC? So here I have written down the 4 main points that you can see as a benefit. The first point is connect. Whenever you are going to attend our events or workshops or hands-on sessions, you will be connecting with our developers, you will be connecting to the experts, speakers, or even you will be connecting to your colleagues, the students around your campuses that you might not know, and they might be good at some technology, you might be good at some technology, so you all can learn together. That leads to us the second point. You all will be learning together. There may be a new technology that you all need to adapt in near future, and at the same time we will make sure that apart from just delivering you with the theoretical concepts, we will be providing you with hands-on experience, and all the resources which are required will be provided by DSC. So don't worry about any resources that you might need while completing those hands-on sessions and workshops. So the next point is grow together. Whenever you connect with developers, whenever you connect with experts, or whenever you connect with the colleagues of yours, and whenever you learn with them, at the end you all will grow together. And it's very important, it's very crucial step in this IT field, that you always have to connect with others, you always have to grow together. Assume that you have a company with you, you are running a company, IT company. You are not the only person who will be doing projects or who will be communicating with clients. You will be having your team with you, you will be having your members with you, and you all will be communicating, you all will be growing together at the same time. And same applies to the community. You can collaborate with other students, you can build together. Whenever you learn something new, make sure whenever you end this event, you take some time and you apply, you search for the what are the real-time applications that you have and where you can use this technology and how you can get benefited. Make sure to always look for the burning problems of people, because that is going to help you gather ideas for your project. Because whenever you build together, you will be learning something new from each and every person. And the last very important point is, whenever you are ready with your experience, or let's just say I am good at machine learning, so I will not just attend event as a member of community. I can take a step, I can go ahead, and I can share my knowledge with community members. Like, you all are really bright developers, and you all need to share some or other knowledge with each other. That is what makes you learn more and more. I have written down here is a share to learn, because the more you share, the more you are going to learn from others, the more you are going to learn from your mistakes. And with that, DSC UVPC is going to provide you with a platform through which you are going to showcase your ideas, your projects. So if you have small projects or big, don't worry, just have a complete understanding of what your projects are, what you are talking about, and that's all you needed to deliver a session. We will be providing you with the chances of
being a speaker for our next events, next upcoming events. So that is all for the introduction of DSC. And here it begins the second part of our event. And in second part, Tirthak is going to cover about GCP, Quick Labs, and the introduction to Google Cloud. Make sure you all are pumped up and ready. Be focused, and you all are going to learn really new things about Google Cloud in this upcoming phase of our today's event. And Tirthak, over to you. You can start sharing now. ये सब तो बराबर है, लेकिन ये लैंप को क्या हुआ है? आई ओके डोंट नो आगे पीपल हैव ऑब्जर्व्ड इट और नॉट। या अच्छा इट इज क्वाइट स्मॉल यू कैन हाँ, स्टार्ट ओवर टू यू तिरथक सो जस्ट अ क्विक इंट्रो ऑफ माइन। आई एम अ स्टूडेंट ऑफ कंप्यूटर इंजीनियरिंग। जस्ट फॉर द नॉलेज सेक, I'm interested in technology, very much interested. I'm a great researcher. What I do, what I learn, I have knowledge of several other technology, but I have never, implemented anything. In the sense that I help people to implement the same, but I've never myself implemented it. Means मुझे coding पसंद नहीं है, but I love to explore the technology and explain it to others. मेरी skill ये है कि मैं कोई भी technology हो या कैसी भी चीज हो, उसको non-technical बंदों को कैसे समझाना है ना, दैट इज माई स्किल। अभी यू कैन अंडरस्टैंड कि अगर आपके सामने कोई आए और आपको पूछे कि भाई मुझे जावास्क्रिप्ट सीखनी है, बंदा खुद पढ़ रहा है बीएससी केमिस्ट्री, उसको जावास्क्रिप्ट सिखानी है, मतलब यू हैव टू बिकम अ पर्सन हु डोंट नो अबाउट टेक्नोलॉजी एंड यू आर अबाउट टू स्टार्ट द वन, राइट? सो ये मेरा काम है और ये मुझे अच्छा लगता है पर्सनली। कम्युनिटी से कनेक्टेड रहना, इट्स इट्स अ ग्रेट थिंग फॉर मी। इट्स पार्ट टाइम एंजॉयमेंट, इसमें कुछ नहीं है, क्योंकि लोगों से बात करना मेरी हॉबी है, ट्रैवलिंग करना मेरी हॉबी है। यहाँ पे तो ट्रैवलिंग अभी बिल्कुल ही बंद हो गया, बट इट वाज लाइक व्हेन इट फिजिकल इवेंट्स वर गोइंग ऑन ना, मैं बहुत ट्रैवल करता था। इतना ट्रैवल करता था कि मैंने लास्ट सेमेस्टर शायद अटेंड किया नहीं किया मुझे याद नहीं है। सो आई ट्रैवल टू मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस to give sessions, tell people about the community. Mehsana mein aisa community naam ka koi shabd hi nahi tha, matlab specifically developer community naam ka club hote hai, har ek colleges mein club hote hai, but aisa nahi tha ki koi aisi community ho jo sare developers ko empower kar sake. Abhi aaj jaake main aisa naam lunga ki kaun se kaun si aisi community hai, kaun se aise log hai jo यहाँ पे मैसाना में या फिर विसनगर में या किसी भी ऐसी सिटी में है और वो अपना आईटी बिजनेस चला रहा है या फिर एज अ डेवलपर कंट्रीब्यूट कर रहा है कहीं पे। द आंसर विल बी लाइक, ऐसा स्पेसिफिकली तो मुझे पता नहीं है, लेकिन गूगल पे सर्च करेंगे तो कोई ना कोई मिल जाएगा, राइट? दिस विल बी योर आंसर। बट अगर आप है ना किसी मार्केट में जाओगे और लोगों से पूछोगे, कोई किराना वाला है उसको पूछोगे कि आप पे आपके कितने किराना वाले और आप रोज कितनी बार मिलते हो, तुरंत बोलेगा कि महीने में एक बार हमारी बैठक होती है और ऐसे हम रेगुलरली मिलते ही रहते हैं और उनको मालूम होता है कि कौन सा किराना वाला किधर है, ठीक है? सो दिस इज जस्ट अ पर्सपेक्टिव। डेवलपर के बारे में अपने को इतना मालूम नहीं है, ऐसा मैसाना में मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। नाउ व्हाट आई डिसाइडेड टू स्टार्ट इज अ कम्युनिटी, एक समाज जहां पे सारे डेवलपर्स मिलके कुछ डिस्कस करें, थोड़ा सा एंजॉयमेंट करें और हंसते हंसते जाए और एटलीस्ट एक नए इंसान को मिलके जाए। सो दिस इज एक्चुअली माय मेन गोल रिलेटेड टू कम्युनिटी। एंड मैं थोड़ा इंटरेक्टिव हूँ, सो मैं क्वेश्चंस नहीं पूछूंगा, बातें करूंगा एक्चुअली। सो आई वांट टू नो कितने लोगों को गुजराती नहीं आती है। प्लीज राइट इन द चैट सेक्शन दैट आई डोंट नो गुजराती और नो आई डोंट, ऐसा कुछ एक कुछ मतलब लिख दो जिनको नहीं आती है। आई डोंट अंडरस्टैंड गुजराती, हाँ मैं जानता हूँ। अच्छा ये नहीं, केशव, ओके कोई बात नहीं, तुम लोग एंजॉय करो मतलब कुछ शब्द एंजॉय करो। मोस्ट ऑफ द स्टफ विच इज ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑल ऑफ यू गाइस, आई विल बी टॉकिंग इट इन हिंदी और इंग्लिश ओनली, बट मजे लेने के लिए क्या है गुजराती बोलनी पड़ेगी। अभी प्रेजेंट करूंगा मैं अपनी स्क्रीन।
तो फालतू की चीजें देखना मत, अभी पीपीटी पे ध्यान देना. सो लेट मी डू दैट फर्स्ट. आई एम शेयरिंग माई एंटायर स्क्रीन एंड डू लेट मी नो इफ इट इज विजिबल. यस इट इज विजिबल। ओके. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, जिन लोगों ने भी यहाँ पे एनरोल किया है 30 days ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम में, उन लोगों को बहुत बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशन, बिकॉज लॉट्स ऑफ पीपल हैव नॉट यू नो इवन गॉट अ चांस टू रजिस्टर, क्योंकि इस प्रोग्राम में इतनी हड़बड़ी हो गई कि पहले ही 12 घंटे के अंदर यू नो एक्सपेक्टेशन 100 रजिस्ट्रेशन का होता है ना, तो उनके वहां पे 400 हो गए. मतलब 4 times द एक्सपेक्टेड रजिस्ट्रेशन वेर डन एट द पॉइंट वेन दे कैलकुलेटेड विद इन 12 आवर्स. सो इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू कीप द ट्रैक ऑफ ऑल दिस. और दूसरी ये बात थी कि रजिस्ट्रेशन अगर 11 अक्टूबर तक चला थे तो बहुत ज्यादा रजिस्ट्रेशन आ जाते, एंड इट वाज नॉट पॉसिबल फॉर गूगल टू एकोमोडेट ऑल ऑफ देम एट अ टाइम. मैं बताता हूँ क्यों. ठीक है, क्यों नहीं पॉसिबल था इतने सारे लोगों को लेना, गूगल इतनी बड़ी कंपनी है, थोड़ा खर्चा नहीं कर सकती बैग पे, ऐसा नहीं है. आई विल टेल यू रिगार्डिंग द सेम. सो अच्छा, इसमें बहुत सारा प्रोग्रेस ट्रैकिंग और बहुत कुछ था. सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, पीपीटी का कोई भी कंटेंट अगर आप स्क्रीनशॉट ले रहे हो, प्लीज बी अवेयर कि आप अपने तक रखो, या फिर अगर किसी को जरूरत है तो ही शेयर करो. बिकॉज इसमें ऐसा है कि अगर हमने भी अगर कहीं पे शेयर किया या फिर आपने कहीं पे शेयर किया एंड इट गॉट टू द पॉइंट सम और द अदर वे, हमारा तो बहुत दूर की बात है, लेकिन इमीडिएट डिस्क्वालिफिकेशन आ सकता है इस प्रोग्राम से, एंड आई डोंट वॉन्ट एनी बडी टू डिस्क्वालिफाई. ओके, सो इसके स्क्रीनशॉट अगर ले रहे हो तो कीप इन माइंड दैट डोंट यू यू डोंट शेयर इट. अगर आपको स्पेसिफिक स्क्रीनशॉट लेने हैं तो आई विल ओपन दिस स्क्रीन एंड यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट. आई एम हाइडिंग दिस सो यू कैन यू नो सी इट क्लियरली, और ये काली पट्टी भी जाए, देन यू कैन यू नो टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ द इवेंट एंड यू कैन स्प्रेड द वर्ड. लास्ट में भी मैं चांस दूंगा, अभी भी यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट. ओके, लेट्स कीप इट मोर सिंपल. मैं कुछ चीजें बता देता हूँ. 30 days ऑफ गूगल क्लाउड में एनरोल करने से पहले अगर कोई गूगल क्लाउड रेडीनेस प्रोग्राम में एनरोल्ड है तो वो प्राइजेस के लिए एलिजिबल नहीं है. Anybody is registered in Google Cloud Readiness Program? Let us, you know, just complete this question Q&A first, because this is more important than what I'm talking right now. Anybody is enrolled in Google Cloud Readiness Program? I'll count five, right? Yes or no? One, two, three, four. अमेजिंग, मोस्ट ऑफ द आंसर्स में नो, इट मींस नो वन इज रजिस्टर्ड, राइट? तो इसका मतलब ये है कि यू ऑल आर एलिजिबल फॉर दिस प्रोग्राम. सो सेकंड वाला कॉन्ग्रेचुलेशन. अभी दूसरी बात ये है कि अगर इस प्रोग्राम में अगर आप एलिजिबल, मतलब अगर आप रजिस्टर्ड होते तो की बात थी, तो अभी मैं वो बात करूंगा नहीं, इट्स जस्ट अ वेस्ट ऑफ टाइम. दूसरी बात, इससे पहले बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने क्वेस्ट कंप्लीट किए हैं, मतलब थोड़े बहुत क्वेस्ट कंप्लीट किए हैं. ओके, जैसे कि कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि मैंने है ना इसमें से 5 कंप्लीट किए, पर बाकी के एक जो लास्ट का एक है ना वही बचा है, तो अगर मैं वो कंप्लीट करूंगा तो क्या मुझे प्राइज मिलेगा? यस, यू विल गेट द प्राइज. सिर्फ तुम्हारा, मतलब ये जो कहते हैं ना, द इंटेंशन द मोटिव शुड बी कि जो आपका स्किल बैज है, जो पब्लिक प्रोफाइल के अंदर एक स्किल बैज दिखेगा, सो दैट स्किल बैज शुड ओनली बी देयर इफ इट इज यू नो आफ्टर द एनरोलमेंट ऑफ दिस प्रोग्राम. अगर मान लो कि स्किल बैच भी आ गया है, देन यू हैव टू क्रिएट अ न्यू गूगल अकाउंट एंड देन यू हैव टू स्टार्ट अगेन. प्लीज नोट, फिर से बोल रहा हूं, अगर आपने पहले से 5-6 क्वेस्ट किया है और एक ही क्वेस्ट बाकी है, ठीक है, लेकिन स्किल बैच जो है वो नहीं मिला है, ठीक है, तो यू आर एलिजिबल फॉर द प्राइजेस. अगर आपका एक जो वो लैब बाकी था वो कंप्लीट कर लोगे, देन यू आर एलिजिबल. अगर ऐसा लगता है कि भाई मेरा स्किल बैज आ गया है, स्किल बैज क्या होता है, वहां पे वो बैज के ऊपर लिखा ही होता है स्किल बैज, सो देर इज नो कंफ्यूजन अबाउट इट, और एल्स आई कैन शो इट टू यू हियर व्हाट एग्जैक्टली द स्किल बैज लुक लाइक. ओके, रुको मैं दिखाता हूँ. अगर ऐसा कोई बैच आया है तो अभी से ही, क्योंकि देखो ये प्रोग्राम है ना 5 नवंबर तक है, तो आप आराम से उस चीज को मतलब कर सकते हो. स्क्रीन विजिबल अच्छे से? लेट मी प्रेजेंट इट. यस इट इज ओके, सो हियर आर द स्किल बैचेस गाइस.
ये जो स्किल बैजेस है, अगर ऐसा आपके पब्लिक प्रोफाइल में कहीं पे भी दिखता है, उसका मतलब है कि यू हैव टू क्रिएट अ न्यू अकाउंट एंड यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रेच. ठीक है, ओके. अगेन लेट मी गेट बैक हियर. अगर और कोई क्वेश्चन है आपको तो आप मुझे अनम्यूट करके पूछो, और अगर ऐसा लगता है कि अगर इसमें आपको शर्म आएगी और यू हैव लॉट ऑफ नॉइसेस इन द बैकग्राउंड, बैकग्राउंड में ज्यादा नॉइस है, तो यू कैन यू नो यूज द चैट सेक्शन एंड आस्क द क्वेश्चन. आई एम जस्ट हियर फॉर यू नो 5 मिनट्स और 2 मिनट्स, ताकि मैं ये क्यू एंड ए खत्म कर सकूं. अगर ये सेशन के बाद हुआ तो उसके बाद का मैंने टाइम तो अलॉट किया ही हुआ है, लेकिन उससे पहले की बात है. दीज आर जस्ट द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर 30 डेज ऑफ गूगल क्लाउड. मैं ये नहीं चाहता कि कोई बंदा एलिजिबल ना हो, और सिर्फ अगर कुछ जो भी लोग हैं सिर्फ अगर प्राइजेस के लिए आए हैं, आई डोंट डीमोटिवेट देम, क्योंकि वो अच्छी बात है. प्राइजेस के लिए आए हो तो भी कुछ ना कुछ सीख के जाओगे, राइट? बिकॉज मैंने भी जब स्टार्ट किया था तब प्राइजेस के लिए किया था, लेकिन नाउ आई एम यू नो सो अटैच टू गूगल क्लाउड कि मैं अभी बस वही करता रहता हूँ. सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन राइट इट डाउन हियर, सो आई कैन आंसर इट वेरी क्विकली रिगार्डिंग द 30 डेज ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम. टी शर्ट कौन से कंपनी की होगी, या फिर ऐसा कुछ भी पूछा ना, क्लिक करूंगा मैं इधर से. ये सब कुछ आपको है ना घर पे डिलीवर हो जाएगा भाई, जो भी कंप्लीट करोगे ना, व्हाटएवर यू कंप्लीट, यू विल इफ यू आर एलिजिबल देन यू विल रिसीव इट एट योर डोरस्टेप. नहीं मिलता है, इफ देयर इज एनी इश्यू 1 महीने बाद नहीं मिलता है, देन यू हैव टू पिंग मी एंड आई विल ट्राई माय बेस्ट टू यू नो गेट दी स्वेग्स टू योर डोरस्टेप. आई विल हेल्प. ओके, नोबडी इज आस्किंग क्वेश्चन, सन्नाटा ही छाया हुआ है. ठीक है, चलो फिर. गूगल क्लाउड, अच्छा हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड इन गूगल क्लाउड? लिटरली मैं बैग छीन लूंगा. ऐसे तो कौन बोलेगा, मतलब ओके. अगर क्वेस्ट हो जाए तो भी क्रेडिट्स पॉइंट क्यों शो नहीं होता? ओके, सो यस, देर वेर लॉट ऑफ एरर्स. कौन से टाइम पे तुमने किया है ना, इस पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि क्या हुआ था बीच में एक बग आया था, उसकी वजह से क्वेस्ट कंप्लीट होने पर भी यू आर नॉट गेटिंग द क्रेडिट्स. ओके, अगर ऐसा भी पॉसिबल है कि तुमने कोई स्टेप मिस किया है एंड देन यू आर नॉट गेटिंग द क्रेडिट, ओके, दैट इज द प्रॉब्लम. दूसरी और तीसरी, सॉरी तीसरी बात यह है कि आप में पेशेंस की कमी है, क्योंकि देख अपन सब में ऐसा है कि मैंने जब स्टार्ट किया तब मुझे भी क्रेडिट नहीं मिला था. आई वॉज वेरी वरीड कि कब आएगा यार क्रेडिट वगैरह. सो उसमें क्या होता है कि आफ्टर डूइंग दिस यू नो पांच एक एक क्वेस्ट कंप्लीट किया अपन ने फर्स्ट टाइम, तो 5 मिनट वेट करना है, मतलब वो स्क्रीन को चालू रखना है, 5 मिनट वेट करना है और रिफ्रेश करते जाना है. इफ यू कीप डूइंग इट विद इन 5 मिनट्स यू विल सी द क्रेडिट्स. अगर आज ये सेशन खत्म होने के बाद आपको नहीं मिलता है क्रेडिट, डू पिंग मी पर्सनली. आई विल गेट शो इट शो यू माई नंबर हियर. यू हैव टू पिंग मी पर्सनली एंड व्हाट आई विल डू इज आई विल हेल्प यू आउट इन गेटिंग द क्रेडिट्स. ओके, फिर भी नहीं मिलता है, कोई इश्यू आता है, लेकिन आपको देखो एक कंडीशन है कि आप सबको गूगल से ईमेल आ गया होना चाहिए कि भाई ये आपके गूगल क्लाउड के क्रेडिट है एंड यू आर एनरोल्ड इन दिस प्रोग्राम. अगर वो आ गया है देन आई विल गिव यू द क्रेडिट्स, अगर आपको क्रेडिट्स नहीं मिल रहे डायरेक्टली तो. ओके ओके, गूगल क्लाउड कंप्यूटिंग, राइट सौरभ, यू आर एब्सोल्युटली राइट. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग यू नो टू लर्न अबाउट क्लाउड एंड इन जनरल यू हैव सेड दैट गूगल क्लाउड कंप्यूटिंग दैट्स रियली ग्रेट, बट यू नो इट्स नॉट जस्ट अबाउट क्लाउड कंप्यूटिंग, बिकॉज राइट नाउ इट हैज एक्सपांडेड टू सो मच थिंग ना, मतलब अपन देखते देखते मर जाएंगे उस चीज को, इतना लंबा खींचा है क्लाउड को. सो लेट मी जस्ट गेट अवे विथ इट. वार्निंग तो सबको मिली गई है, कॉन्फिडेंशियल है प्लीज कंटेंट, सो आड़े धड़ शेयर मत करना प्लीज. ओके, सो हियर इज द 30 डेज ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम. आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू अबाउट क्लाउड. क्लाउड से अपन स्टार्ट करेंगे. गुजराती माँ वादड़ू वादड़ू बादल. ओके, सो एग्जैक्टली वॉट क्लाउड इज विल स्टार्ट फ्रॉम दैट, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे नए बंदे हैं और एंड आई डोंट वॉन्ट टू यू नो डीमोटिवेट देम बाय टेकिंग द नेम ऑफ यू नो क्यूबरनेटिस एंजिन एंड क्लाउड कंप्यूटिंग वीएम इंस्टेंसेस और ये सब बोलूंगा तो पहले ही अभी लेफ्ट होना चालू हो जाएंगे. सो एक अच्छे से शुरुआत कर दें.
मैं 5 मिनट में मैंने दे दिया एक्चुअली 30 days ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम का इंट्रोडक्शन. अच्छा 30 दिन का था, तो दोज हु हैव गॉट क्रेडिट्स एट 5th October, ऐसा नहीं है, सबके लिए प्रोग्राम 5th November तक एक्सटेंड हुआ है. मतलब 5वीं नवंबर से पहले आपको सारे क्वेस्ट कंप्लीट करना है. एंड क्वेस्ट क्या होता है, लैब क्या होता है, और ये सब क्या चीजें है, क्विक लैब्स क्या है, वो सब मैं समझाऊंगा. ठीक है, 5 मिनट में अपन कंप्लीट करेंगे व्हाट इज क्लाउड. 5 मिनट में आई विल गिव यू द इंट्रोडक्शन ऑफ क्विक लैब्स. और 90 मिनट्स, डरना मत, 90 मिनट्स नहीं होगा, आई थिंक इट विल बी कंप्लीटेड विद इन 75 मिनट्स. तो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस अपन स्टार्ट करेंगे. ठीक है, मैं आपको जो फर्स्ट लैब है जो करनी है आप सबको कंपल्सरी टू रिसीव द क्रेडिट्स, आई विल शो यू दैट. सो दिस इज एक्चुअली अ वेलकम वीडियो, लेकिन मुझे नहीं लगता किसी भी चीज की जरूरत है. मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ वीडियो में क्या है, क्योंकि उसमें फालतू का टाइम वेस्ट होगा. इट इज जस्ट लाइक ये 30 days ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया है ताकि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को एक क्लाउड का अवेयरनेस रहे. हमने एक यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट में हर जगह थियरी सिखा दी जाती है, नो डाउट इट्स वेरी ग्रेट. IIT से सीखो, गणपति यूनिवर्सिटी से सीखो, या किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से सीखो, क्लाउड वही रहने वाला है और सब सेम रहने वाला है. ठीक है, बट वो सब नॉलेज थियोरिटिकल होती है. अगर अपने को हैंड्स ऑन नॉलेज एक्सपीरियंस करना है सो वेर वी विल गो, क्योंकि क्लाउड फोकट में आता है नहीं, बराबर, पैसा खर्चीन लेव पड़े बधु, तो दैट वी कैन कांट डू बिकॉज वी आर ऑलरेडी पेइंग टू द यूनिवर्सिटी और द कॉलेज टू यू नो टीच अस, बट स्टिल यू कांट गेट, यू आर नॉट, यू माइट नॉट बी गेटिंग दी हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस ऑन क्लाउड. सो वट गूगल इज डूइंग राइट नाउ इज कि हर एक इंस्टीट्यूट में भी DSC आ गया है, डेवलपर स्टूडेंट क्लब, उसके थ्रू बहुत सारे क्लाउड स्टडी जाम होंगे, क्लाउड स्टडी जैम जाम जो भी बोलो. इट इज एक्चुअली अ प्रोग्राम वेयर ग्रुप ऑफ पीपल विल बी गैदरिंग एंड दे विल बी हैविंग अ गुड यू नो टाइम इन डूइंग दिस गूगल क्लाउड. क्विक लैब्स करना है, उसमें अच्छा अच्छा चीजें सीखने को मिलेगी. दोज हु आर लिटिल इंटरेस्टेड इन क्लाउड दे कैन गो अहेड एंड ज्वाइन. होगा क्या, उसमें गूगल क्लाउड अपने फ्री रिसोर्सेस देगा, मतलब कि जो भी उनका पेड होता है ना वो आपको फ्री में देगा. पर इसमें प्रॉब्लम, मतलब यानी कि इसमें रिस्ट्रिक्शन ये रहेगा कि आपको जो लैब मैन्युअल, उसमें एक मैन्युअल रहेगा, वो लैब मैन्युअल में जो भी बीच में लिखा हुआ है वो पढ़ के ही आपको नेक्स्ट स्टेप करना है. वो अपने मन की सब नहीं करने वाले, नहीं कर सकते. ओके, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, आई विल टेल यू अबाउट दिस लेटर. सो इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर क्लाउड करियर्स, वॉट यू कैन डू इज यू नो यू कैन बिकम एन इंस्ट्रक्टर, यू कैन बिकम अ क्लाउड सपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव एट सम ऑफ द अदर प्लेस. जस्ट लाइक यू नो देर आर सेवरल जॉब अपॉर्चुनिटीज इन गूगल इटसेल्फ वेयर यू कैन बिकम अ गूगल क्लाउड रिप्रेजेंटेटिव, सपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव. सो दीज आर वेरियस ऑप्शंस. इन अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आपको टेक्निकल में बहुत अच्छा टेक्निकल में जाना है, देन यू कैन बी अ क्लाउड आर्किटेक्ट, यू कैन बी अ क्लाउड इंजीनियर, वेर यू हैव टू सिट ऑन लैपटॉप और अ कंप्यूटर एंड यू हैव टू यू नो मैनेज द इंफ्रास्ट्रक्चर. यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज करना होगा. अभी वो इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है वो सब अपने पास ज्यादा टाइम नहीं है, अदरवाइज आई वुड लव टू शो यू कि गूगल का क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है. चलो लास्ट में टाइम बचता है, आई विल शो यू. वो पूरा एक 3D है, इट्स जस्ट लाइक अ वीडियो, आई विल शो यू. यूनिवर्सिटी एजुकेशन प्रोवाइड्स अ स्ट्रॉन्ग थियोरिटिकल फाउंडेशन. ये मैंने बकवास कर ली है. आपको यहाँ पे इंडस्ट्री नॉलेज स्किल मिलेगा, मजा आएगा. चलो बिगिन योर जर्नी टू क्लाउड विद 30 days ऑफ गूगल क्लाउड. सबसे पहला किक ऑफ ट्रेनिंग सेशन एक्चुअली ये हमारे लिए, कि ये ऐसा हुआ था, हमारा ट्रेनिंग सेशन हुआ था, ऐसा सेम आपका हो रहा है. जैसे कि किक ऑफ ट्रेनिंग सेशन में ये होता है कि सबसे पहली लैब आपको कंप्लीट करके बताई जाती है और प्रोग्राम का कंटेंट जो है पूरा अच्छे से बताया जाता है. जैसे ही आपकी पब्लिक प्रोफाइल का लिंक सबने डाला होगा तभी जाके आप इस स्टेज पे हो. इसका मतलब कि पब्लिक प्रोफाइल के नीचे ऐसे स्किल बैच जब दिखने लगे तब आपको आपके जो गुडीज है, बैग है, टी शर्ट है, वो सब भी अच्छे से क्लियरली दिखने लगेगा. 30 days ऑफ गूगल क्लाउड में आपको दो ट्रैक करने हैं. अभी ट्रैक क्या होता है पता है, देखो लाइब्रेरी में जब अपन घुसते हैं ना तो वो अपना क्विक लैब है. ठीक है, लाइब्रेरी के अंदर छोटे छोटे रैक्स है, मतलब तिजोरी. ओके, दैट इज एक्चुअली क्वेस्ट. ठीक है, वो क्वेस्ट है. मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे टर्म्स होंगे जो एकदम नए हैं इस क्विक लैब के लिए, तो उनके लिए है ये. लाइब्रेरी में घुसोगे, लाइब्रेरी इज योर क्विक लैब. लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारी तिजोरियां है, दैट इज रैक. तो वो जो रैक है दैट इज योर क्वेस्ट. और वहां पे जो छोटी छोटी बुक्स है रैक्स के अंदर रखी हुई, दैट आर योर लैब्स. वो लैब है. यहाँ पे आपको दो ट्रैक कंप्लीट करने हैं, मतलब कि दो लाइब्रेरी खत्म करनी है जिसके अंदर
मतलब एक लाइब्रेरी के अंदर एक क्वेस्ट होगा, अच्छा इसमें अपना अपना नया है, एक लाइब्रेरी में सिर्फ एक ही तिजोरी होगी, सो एक ट्रैक के अंदर वहां पे बहुत सारे क्वेस्ट होंगे, ठीक है, देयर विल बी सेवरल क्वेस्ट एंड इनसाइड ईच क्वेस्ट ऑन एन एवरेज 5 लैब होगी, यानी कि अगर आप सोचते हो कि मुझे क्लाउड इंजीनियरिंग का है ना वो खत्म करना है, या फिर अभी बहुत सारा ट्रेंडिंग टॉपिक है तो वो बात करते हैं, डेटा साइंस और मशीन लर्निंग जो है वो ट्रैक मुझे बहुत अच्छे से कंप्लीट करना है, तो क्या क्या चाहिए होगा, इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए और लैपटॉप चाहिए, कीबोर्ड में स्विच दबानी आनी चाहिए, माउस का इस्तेमाल करना आना चाहिए, क्विक लैब्स में क्रेडिट चाहिए और पेशेंस चाहिए, क्योंकि एक ये जो डेटा साइंस और मशीन लर्निंग है ना उसके अंदर मान लो कि देर आर टोटल 6 क्वेस्ट, ठीक है, 6 तिजोरी है और हर एक तिजोरी के अंदर 5 बुक है, यानी टोटल 30 लैब्स यू हैव टू कंप्लीट, सो 30 लैब कंप्लीट करना, दैट्स व्हाई यू हैव बीन प्रोवाइडेड 30 डेज, ऐसा नहीं है कि एक ही लैब करूं, मैं तो कहता हूं दो दो लैब करो ताकि दोनों ट्रैक कंप्लीट हो, यू कैन अर्न मोर गुडीज और नॉलेज मिले, वो डिफरेंट थिंग है। सबसे अच्छी बात क्या है पता है, यहाँ पे डेटा साइंस और मशीन लर्निंग यहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है, लेकिन एक अमेजिंग चीज ये है कि आपको बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है ना मशीन लर्निंग का, या फिर पाइथन भी नहीं आता है, कोई बात नहीं, यू आर अलाउड टू एंजॉय दिस प्रोग्राम, बिकॉज यहाँ पे क्या होगा, आपको बीच में एक लैब मैनुअल दी जाएगी जहां पे आपको कोड कॉपी पेस्ट करना है, ओके कोड कॉपी पेस्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हो सिर्फ गुडीज के लिए, अगर आपको सीखना है या फिर आपके पास ऐसा है कि आपको कुछ अच्छा नॉलेज गेन करना है या फिर ये कोड कैसे काम करता है ये जानना है, तो लैब मैनुअल के अंदर उस कोड के नीचे या ऊपर उसका पूरा इंस्ट्रक्शन कैसे काम करता है क्या है वो सब लिखा हुआ है, यू कैन अंडरस्टैंड इट, ठीक है। लेकिन मैं पहले से ही बता देता हूँ, देयर इज नो प्रायर नॉलेज रिक्वायर्ड रिलेटेड टू क्लाउड या फिर डेटा मशीन डेटा साइंस और मशीन लर्निंग, कुछ भी ऐसा प्रायर नॉलेज रिक्वायर्ड नहीं है। और लास्ट में ना आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, ये मेरा फैसिलिटेटर का सर्टिफिकेट है, मतलब दिस इज जस्ट एन एग्जांपल, तो वैसा सर्टिफिकेट आपको भी मिलेगा फॉर यू नो बीइंग अ पार्टिसिपेंट ऑफ दिस प्रोग्राम, ऐसा पार्टिसिपेंट नहीं होगा, इट विल बी अ सर्टिफिकेशन ऑफ कंप्लीशन ऑफ ऑल द क्वेस्ट व्हिच यू हैव बीन असाइंड इन द 30 डेज ऑफ गूगल क्लाउड प्रोग्राम, अलोंग विद दैट लॉट्स ऑफ गुडीज विल बी देयर, वो है ना दो टी शर्ट वगैरह, वो मैं भी बताता हूँ व्हाट टाइप ऑफ थिंग्स आर देयर, जैसे कि मैंने बोला दो ट्रैक होंगे, ट्रैक के अंदर थी जो यू नो बुक्स यानी कि लैब्स देखने को मिलेगी, इस हर एक क्वेस्ट के अंदर आई एम सेइंग मिनिमम 5 लैब है, 5 लैब तो है ही है, यानी कि 6 5 30 लैब्स आर देयर, सो आई एम सेइंग कि अगर आपको अच्छे से यू नो यू हैव टू इफ यू वांट सम गुडीज इफ यू वांट टू लर्न समथिंग देन यू स्टार्ट डूइंग द दोज ऑल क्वेस्ट और लैब्स बाय टुडे इटसेल्फ, ओके इफ यू आर यू नो ओके विथ इट, आज का रिकॉर्डिंग हो रहा है सेशन का, इफ इट इज पॉसिबल ना हम ये प्रोवाइड कर देंगे, इफ इट इज पॉसिबल ट्रिम करके प्रोवाइड करेंगे, बिकॉज ये सारी स्लाइड उसमें नहीं आनी चाहिए। ट्रैक 2 उसमें भी 6 ही है डेटा साइंस या वो वाला, ठीक है, अगर ये सब आपको कंप्लीट करना है। अच्छा स्किल बेच क्या होता है मैंने पहले ही बता दिया, कैसे अर्न करना है, तो सब कुछ खत्म करोगे लास्ट में क्या होगा, अच्छा एक अच्छी चीज, ये सारा जो जैसे कि मैं मान लो कि पहला कर रहा हूँ गेटिंग स्टार्टेड क्रिएट एंड मैनेज क्लाउड रिसोर्सेज, ओके अच्छा मैं ना एक क्विक टेस्ट ले लेता हूँ, अच्छा एवरीबडी आर विथ मी राइट नाउ, यस जाग रहे हो ना, इफ एनीबडी वांट्स टू चेंज माय लैंग्वेज कुछ भी मतलब ऐसा लगे ना बता दियो, मेरे को ना गुजराती आती है लेकिन यहाँ पे दो जनों ने बोला मुझे गुजराती नहीं आती, एटले मैं गुजराती में बोलवाना बंद करूँ, बराबर ओके सरस चलो, तो पछी हूँ मतलब आई विल कंटिन्यू इट इन हिंदी इटसेल्फ, तो इसमें क्या है पता है हर एक अगर ये 5 से 1 to 6 जो लिखा है ना, तो ये 6 में से मान लो आप फर्स्ट कंप्लीट करोगे ना तो उसके अंदर एक चैलेंज लैब होगी। अच्छा अभी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अभी ये रिकॉर्डेड सेशन है, अभी इसमें तो कट हो जाएगा लेकिन तुम्हें मैं देता हूँ कुछ, देखो अपन को जब हम कॉलेज में अभी अभी ये जो चल रहा है ना वो मान लो कि अभी सब लैब चल रहा है क्वेस्ट चल रहा है, मतलब जब भी एग्जाम आती है तो हम क्या करते हैं ओपन बुक एग्जाम होती है सीधा गूगल सर्च, ऑनेस्टली सब यही करते हैं राइट, कौन यस बोलेगा, अच्छा ठीक है सो ऐसा सब होता है मतलब इट हैपन्स ओके,
सो इसमें ऐसा है कि इसमें से जो हर एक जो क्वेस्ट होगी उसमें पांच अगर लैब है तो उसमें चार लैब ऐसी होगी जो आपको देख देख के ही करनी है। मैंने बोला ना कि कोई प्रायर नॉलेज रिक्वायर्ड नहीं है, कॉपी पेस्ट कर सकते हो। लेकिन एक लास्ट लैब होगा जिसका नाम होगा चैलेंज लैब, उसमें आपकी वाट लग जाएगी क्योंकि उसमें बीच में कुछ नहीं लिखा होगा। उसमें लिखा होगा कि मुझे है ना दो इंस्टेंसेस क्रिएट करने गूगल क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर, जिसमें क्यूबरनेटिस के दो कंटेनर्स होने चाहिए और उसके अंदर मेरा डेटा स्टोर होना चाहिए। और जब भी मैं ये वाला कैट वाला कमांड लिखू तो मुझे वो जो कंटेनर में स्टोर हुआ डेटा है ना वो अवेलेबल होना चाहिए। आऊ आऊ बधु आटलू फास्ट बोलू तो कोई ना समझी सके यार, राइट? सो चैलेंज लैब्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, पण इट विल बी वेरी टफ। सो भी करने का क्या है कि वो जो चैलेंज लैब हो गई ना, आई विल हेल्प यू, मैं उसमें कुछ वीडियोस बनाऊंगा तो आप वीडियो देख के भी कर सकते हो, ठीक है? उसमें डरने वाली बात नहीं है, बट डेडिकेशन होना चाहिए कि भाई मुझे करना है। देन आई विल मेक अ वीडियो, कीप इट ऑन यू नो यूट्यूब और समवेयर सो दैट यू कैन वॉच दोज एंड यू कैन कंप्लीट योर चैलेंज लैब। अगर चैलेंज लैब समझ में नहीं आता है तो अदरवाइज ऊपर की चार लैब कंप्लीट करने के बाद नीचे का जो फर्स्ट, सिर्फ एक ही लैब होता है चैलेंज लैब, वो ऊपर के चार से रिलेटेड होता है। इफ यू फाइंड इट डिफिकल्ट देन आई एम श्योरली गोइंग टू पुट अ वीडियो ऑन इट, ओके? सो ये मेरा एक लास्ट स्टेटमेंट था, इसमें अच्छा था। अभी ये जो है पूरा स्किल बेज में, इससे आपको क्या क्या मिलेगा? एक तो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिलेगा, इन डिमांड स्किल्स आप प्रूव कर पाएंगे, मतलब आपकी पब्लिक प्रोफाइल में जितने भी स्किल बेज होंगे, अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि नहीं ये मुझे चीजें आती है तो आप पब्लिक प्रोफाइल शेयर करके बता सकते हो कि भाई मैं वो बंदा या बंदी हूँ जिसको ये चीजें आती है, ठीक है? तो ये यू कैन शेयर योर अकम्प्लिशमेंट ऑन द रेज्यूमे और समवेयर, इट्स फाइन। अच्छा, ये एक्चुअली प्रोग्राम जो है ना 26 सितंबर को किक ऑफ हुआ था। प्रॉब्लम ये हुआ कि 4-5 दिन तो यही फिगर आउट करने में लग गए कि प्रमोशन कैसे स्टार्ट करेंगे, और चौथे दिन पता चला कि आज रजिस्ट्रेशन वो लोग क्लोज कर रहे हैं, क्योंकि हमें बताया गया था कि स्टूडेंट एनरोलमेंट इज स्टिल 11th अक्टूबर, लेकिन उन्होंने 30 को ही क्लोज कर दिया। सो इट वॉज वेरी रश। क्यों था? क्योंकि मैंने जैसे बोला गूगल क्लाउड फ्री नहीं है और सबको थोड़े थोड़े रिसोर्सेस अलॉट करना वो थोड़ा डिफिकल्ट टास्क होता है, और कंप्यूटिंग पावर वो सब यू नो इट्स अ डिफिकल्ट वे टू प्रोवाइड द रिसोर्सेस टू ईच एंड एवरी स्टूडेंट टू कंप्लीट द टास्क। अभी इसमें कितना अच्छा है, नहीं अपने को ना फी भरने का ना कुछ करने का। यहाँ पे मतलब यहाँ पे ऐसा होता है जनरली कि फी भी हम भरे, मेहनत भी हम करें, मार्क्स भी हम लाए और फिर जॉब भी हमको ही ढूंढने की। सो दिस हैपेंस जनरली। यहाँ पे ऐसा है कि आप मेहनत करो, आपको फीस हम देंगे, यानी कि यू आर गोइंग टू गेट गुडीज। अभी इसके अलावा आपको स्किल बैच भी मिल रहा है, मतलब इजीली यू कैन पुट इट ऑन योर रेज्यूमे एंड शोकेस टू पीपल कि मैं क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज करने में मास्टर हूँ। यू कैन इजीली यू नो गेट द जॉब्स, एंड आई एम नॉट जोकिंग, ये क्विक लैब्स इतना अच्छा है कि मैंने मतलब जब हम शो करते हैं ना किसी को कि भाई हमने हैंड्स ऑन ट्रेनिंग कंप्लीट की है, इट लिटरली वर्क्स कि भाई वाह यार इसने ये कंप्लीट किया है, सो इट इज रियली ग्रेट टू हैव यू ऑन बोर्ड। ऐसा होता है ड्राइव कंप्लीशन। अच्छा ये है ना 31st अक्टूबर, ये हमारी पुरानी स्लाइड है, सो डोंट वरी अबाउट इट। ये 5th नवंबर तक एक्सटेंड हुआ है प्रोग्राम, जैसे कि मैंने बोला, और उसके बाद विद इन, अच्छा ऐसा मत करना कि भाई 5वीं नवंबर को कंप्लीट हुआ और 6ठी को मेरे को मैसेज कर रहे हो मेरे कुछ मतलब गुडीज आया नहीं, सर्टिफिकेट आया नहीं। सर्टिफिकेट आने में आराम से 15 से 20 दिन लगेगा और गुडीज आने में तो महीना लगेगा, ऐसा पहले से ही सोच के रखो। जल्दी आएगा तो खुशी मिलेगी, और पर उससे भी दे रहेगा। सो किसी भी स्टूडेंट को अगर क्लाउड में इंटरेस्ट है, क्लाउड इंजीनियरिंग में, इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट, अच्छा किसी ने कुछ डाला क्या? जस्ट पिंग्ड। माई वॉइस वॉज क्रीप, आई होप आंसर मी। इट्स लैगिंग समटाइम इन बिटवीन, जस्ट चेक इट्स वन टाइम। लैगिंग।
ओके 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 कहाँ पे लैग हुआ है? इट वाज ओके, मतलब सब कुछ अभी तक समझ में आ गया या आई हैव टू रिपीट समथिंग? एवरीथिंग वाज फाइन, जस्ट इन बिटवीन 2 to 3 seconds के लिए लैग हो रहा था, बट राइट नाउ आई थिंक इट्स फाइन. ओके ओके इट्स फाइन। या अरे ऐसा अनम्यूट करके बोलते रहो यार, मैं क्या, स्क्रीन दूसरी चालू होती है, यहाँ पे क्या चल रहा होता है मुझे नहीं मालूम होता है। दैट्स व्हाई आई हेट दिस। हेट तू नहीं है बका, एक्चुअली आई हेट दिस स्टफ। ओके, ये अभी चलो इसमें लैग नहीं हुआ, अच्छा है। सो द स्टूडेंट हु इज वेरी मच इंटरेस्टेड इन क्लाउड इंजीनियरिंग ट्रैक, अभी अच्छा स्क्रीन विजिबल है अच्छे से? यस इट इज विजिबल. ओके ओके, सो जो क्लाउड इंजीनियरिंग में इंटरेस्टेड है और वो ट्रैक कंप्लीट करता है, यानी कि 6 क्वेस्ट, 6 अलमारी, और उसके अंदर की हर एक अलमारी के अंदर 5 बुक, यानी कि 30 बुक्स वो कंप्लीट करता है लैब्स, तो उनको क्या मिलेगा? तो पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, टी शर्ट मिलेगा जो साइज उन्होंने मेंशन किया था, और एक स्टिकर पैक मिलेगा। ठीक है, जो स्टूडेंट डेटा साइंस है मशीन लर्निंग करता है वो भी कोई खास नहीं है, तो उसको भी उतना ही मिलेगा। लेकिन जो अजूबे दोनों कंप्लीट करते हैं उन लोगों को 2 टी शर्ट मिलेगा और लैपटॉप बैग भी मिलेगा अगर कॉलेज शुरू हुआ तो। मतलब वैसे ही बैग तो मिलने ही वाला है, लेकिन शो ऑफ करने के लिए कॉलेज खुलना चाहिए। जैसे कि मेरे पास भी अच्छे अच्छे गुडीज आए यार लॉकडाउन के अंदर, बट क्या दिखाऊं। सो इट हैपेंस। सो ये सारे प्राइजेस है, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग दीज थिंग्स यू कैन आस्क मी। देखो पूछ, ये प्राइजेस में लालच रखने में देर इज यू नो नो हार्म, क्योंकि शायद इससे ही कुछ है। देख लालच नहीं होगी ना तो दुनिया बंद हो जाएगी काम करने, दैट इज माई थिंकिंग। पीपल सेज लालच इज रॉन्ग थिंग, इट्स अ रॉन्ग थिंग, बट इट्स अगर ये ओवर हो तो रॉन्ग है, बाकी होनी चाहिए, बिकॉज इट इज वेरी मच इम्पोर्टेंट फॉर एवरीबडी टू गेन जॉब्स। फ्लेक्सिस क्या बोला? फ्लेक्सिस अच्छा, फर्स्ट प्रायोरिटी राइट, अच्छा हाँ सही बात है। मल्टीपल अटेम्प्ट फॉर अ सिंगल क्वेस्ट, हजारों टाइम अटेम्प्ट कर सकते हो अंटिल एंड अनलेस यू हैव गॉट क्रेडिट्स। अगर क्रेडिट खत्म भी हो जाते हैं डू लेट मी नो, आई विल गेट यू मोर क्रेडिट्स। ठीक है, और अगर उससे भी ये प्रोग्राम खत्म होने के बाद क्रेडिट खत्म हो जाते हैं एंड यू वांट टू लर्न मोर, अभी भी क्लाउड सीखना है, तो मुझे मैसेज किया करो, मेरे पास बहुत क्रेडिट पड़े रहते हैं। हाँ भाई प्रतीक, इट इज रियली इम्पोर्टेंट, सब चीजें सभी में हर चीज प्रायोरिटी में रहनी चाहिए, क्योंकि इफ यू आर नॉट डूइंग एनी लालच देन यू आर नॉट गोइंग टू यू नो डू द वर्क वेरी इंटेंशनली। मैं बोलूंगा कि ये सब आपको फ्री में करना है, यहाँ पे 36 पीपल ज्वाइन हुए हैं, इसमें से 6 जने भी रहे तो मेरे को बताना, मैं खुद भाग जाऊंगा ना, राइट और रॉन्ग। सो दीज आर द स्टफ, सो वी आर डूइंग इट सम फॉर सम और द अदर रीजन। यू आर स्टडिंग बिकॉज यू वांट अ जॉब, व्हाई यू वांट अ जॉब, यू वांट टू अर्न मनी, राइट, दीज आर द प्रायोरिटीज। सो यहाँ पे भी कुछ चीजें है, ये सारी चीजें आपको मिलेगी इफ यू कंप्लीट द ट्रैक्स एंड लैब्स यू नो परफेक्टली। अगर इसमें कोई भी इश्यू हो और इफ यू डोंट वांट टू आस्क इन पब्लिक, यू कैन यू नो मैसेज मी एनी टाइम, मतलब ध्यान से सी योर सर्टिफिकेट, ऐसा दिखेगा, ये मेरा एक्चुअली, मुझे ऐसा मिलेगा, बट यू विल गेट द सेम सर्टिफिकेट, जो भी ट्रैक कंप्लीट करते हो यू विल गेट द यू नो टैग देयर एंड यू हैव कंप्लीटेड दिस प्रोग्राम। अगर दोनों कंप्लीट करते हो तो आई थिंक यू विल गेट 2 सर्टिफिकेट्स, आई थिंक, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट। सो लेट्स गो टू क्लाउड, अभी मजाक मस्ती बहुत हो गई, लेट्स डाइव डीप। क्लाउड क्या चीज है? पहले कभी भी किसी ने बादल के बारे में सुना है? बादल इंपॉर्टेंट है। अगर किसी ने ये मेरा पकड़ा और किसी ने यहाँ पे लिख दिया उस बंदे का नाम जिसने चीज बोली थी, मजा आ जाएगा। कुछ भी हो लेकिन बादल इंपॉर्टेंट है। हाय हाय बहुत लोग जानते हैं, मतलब जाकिर खान को। ओके सो सरस, मजा आ गया। सो ऐसा होता है कम्युनिटी का माहौल, मतलब मजा आ जाना चाहिए, ऐसा जाकिर वाला फीलिंग आएगा। सुनो अभी मैं क्या बोल रहा था, अच्छा क्लाउड को, क्लाउड में किन जाकिर, ठीक है शक्ति, हाँ बराबर है। अच्छा ये क्लाउड में किन किन लोगों ने पहले इंटरेस्ट लिया है और किन लोगों ने मतलब किया हुआ है? विश्वा बंधु, सही बात है। ओके People know what exactly the cloud is. Cloud की बात है किस पर?
का नाम है, किसी को मालूम है? चलो छोड़ो, नहीं पूछता। जाकिर का नाम सबने लिया, क्लाउड में किसी ने बोला ना। अच्छा चलो फिर, गो क्लाउड, पोकेमॉन गो एप्लीकेशन सबने खेली थी? नहीं मैंने नहीं खेली थी, उस टाइम पे मेरे पास मोबाइल नहीं था, मतलब स्मार्टफोन नहीं था। आई वॉज इन 12th आई गेस, चल रही होगी। नेवर ट्राइड आफ्टर दैट। 12th में बस मैंने फर्स्ट और लास्ट टाइम देखी थी लोगों को खेलते हुए। स्कूल बस में आते थे ना, तब वी यूज टू प्ले दिस गेम, क्योंकि हर रास्ते में एक पोकेमॉन तो मिल ही जाता था, ठीक है, जो पिकाचू जो भी है, वट एवर इट इज वो। तो ये अच्छे दूसरे लोग खेलते थे, तो मैंने ये चीज देखा था। नाउ वी केम टू नो दैट वॉट, मैं एक छोटा सा सिनारियो ले रहा हूँ, आई डोंट नो वेदर इट इज रियल और नॉट, बट आई एम जस्ट टेकिंग अ सिनारियो कि लेट अस टेक एन अकाउंट ऑफ दिस पोकेमॉन गो एप्लीकेशन। इसके अंदर ऐसा हुआ था कि इन एन एरिया दे हैव स्टार्टेड यू नो इम्प्लीमेंटिंग दिस पर्टिकुलर गेम, और उसमें ऐसा हुआ कि उन्होंने डिसाइड किया था कि सर्टेन नंबर, मैं सोच रहा हूँ कि चलो 100 लोगों को, 100 लोग वो एप्लीकेशन खेलेंगे, ऐसा उन्होंने एक्सपेक्ट किया था। ओके अभी हुआ यूं कि अचानक से जैसे एप्लीकेशन लॉन्च हुई, लोगों में बहुत पॉपुलरिटी इसकी बढ़ी और 1500 लोगों ने रजिस्टर किया। नाउ व्हाट डू यू थिंक व्हाट विल हैपन? मतलब आप सोचो, एक बस आपने मतलब बुक किया है, उसके अंदर सीटी 10 जने की है, और आप लाओगे 30 जने, हाउ विल इट लुक? बस बस नहीं, गोदाम लगेगा। सो दिस इज समथिंग इज गोइंग टू हैपन अगर अपन ऐसा कुछ करेंगे। तो क्लाउड एक ऐसी चीज इंट्रोड्यूस हुई जिसके अंदर क्या किया इन लोगों ने, मैं चलो अभी क्लाउड का बात नहीं करता, इन लोगों ने क्या किया, फॉर एग्जाम्पल गूगल क्लाउड को इन्होंने कॉन्टेक्ट किया, उनका सारा जो कोड था, जो डेटा था, उन्होंने गूगल क्लाउड में ट्रांसफर कर दिया। अभी क्लाउड करता क्या है एक्चुअली? इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज करता है, यानी कि अगर ऐसी बस लेके जा रहे हो जिसके अंदर 10 सीट फोल्डेबल है और 50 सीट ऐसी है जो एक्टिव है, तो 50 जने बैठेंगे, और अगर गलती से 10 जने ज्यादा आ गए तो वो फोल्डेबल सीट खड़ी हो सकती है। सो व्हाट विल हैपन कि अगर ज्यादा हुए तो वो मैनेज हो जाएगा, और अगर मान लो 40 हुए तो दूसरी 10 सीट और फोल्ड कर देने की, राइट? सो हियर दिस इज द सेम थिंग हैपन्स। गूगल क्लाउड में बहुत सारे सर्वर होते हैं, सर्वर के बारे में सबको पता होगा, इतना मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ। बहुत सारे सर्वर रूम्स होते हैं और इतने सारे सर्वर फिजिकल डिवाइस होते हैं मतलब, और उनको अगर अपने को यहाँ पे बैठे बैठे यूटिलाइज करना है ना, तो हम गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। फिर से मैं पोकेमॉन गो की बात करूँ, तो ऐसा हुआ था कि एक्सपेक्टेशन से ज्यादा उनके रजिस्ट्रेशन हुए और उसकी वजह से उनकी एप्लीकेशन लैग या फिर यू नो फॉल हो रही थी। सो दे हैव इम्प्लीमेंटेड देयर होल एप्लीकेशन टू द क्लाउड, यू नो दे हैव यू नो गैदर्ड ऑल द डेटा एंड पुट इट इन द क्लाउड। क्लाउड में रहने का मतलब ये है कि अगर आज 10 जने गेम खेल रहे हैं ना, तो उतने ही रिसोर्सेज यूज होंगे जितने जरूरत है, मतलब जितना खाना उनको खाना है ना उतना ही यूज होगा। अगर मान लो कि एप्लीकेशन का यूज करने वाले लोग 1500 जने हैं, तो उतना ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर उतना ज्यादा रिसोर्स यूज होने वाला है। गूगल क्लाउड की अच्छी बात यह है कि जितना खाओ उतना पे करो, सेम थिंग, मतलब जितने रिसोर्सेज आप गूगल क्लाउड के यूज करोगे पेमेंट उतना ही करना है। एक लैपटॉप पे बैठे हो, मतलब आप यूनिवर्सिटी में हो, एक लैपटॉप पे बैठ के काम कर रहे हो, और आपको बोला गया है कि 1 घंटे का 10 रुपए मैं लूंगा, उसका मतलब कि आप जितने घंटे बैठोगे उतने घंटे का चार्ज लगेगा। इफ यू आर सिटिंग यू नो इफ यू आर सिटिंग जस्ट फॉर हाफ डे, मतलब आधा दिन, मतलब आधा दिन बैठे तो उतना ही चार्ज लगेगा, या फिर आधा घंटा बैठे तो 5 रुपए ही लगेगा। सो दिस इज द यू नो प्राइसिंग फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ गूगल क्लाउड, और सिर्फ गूगल क्लाउड नहीं, अभी तो AWS भी वही चीज कर रहा है। हर एक क्लाउड जितने प्रोवाइडर्स है मोस्ट ऑफ वो ऐसा ही करते हैं। अलीबाबा क्लाउड एज अ सेपरेट डील कि भाई फिक्स प्राइसिंग पे भी वो क्लाउड फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, नॉट स्केलेबल, बट वो स्टेटिक होती है। स्केलेबल का मतलब क्या होता है कि अगर घर में 10 जनों का खाना बना है और 15 जने आ गए, तो ऑटोमेटिकली खाना बढ़ जाएगा। That is what I mean by scalable. और अगर 10 जनों का खाना बनाए, 5 जने आए, तो खाना ऑटोमेटिक घट जाएगा, कम हो जाएगा, that is scalable.
उसका और भी अच्छा एग्जांपल अगर देना है तो सेकंड एग्जांपल अमेजोन का है। अच्छा, अमेजोन रेगुलर डेज में क्या लगता है कितने लोग वहां पे आते होंगे? मतलब लाखों लोग आते होंगे फॉर श्योर, लेकिन लेट अस कंसिडर कि 15,000 लोग हर रोज आते हैं, ठीक है? लेकिन बिग बिलियन, अरे बिग बिलियन डे तो वो फ्लिपकार्ट का है, सॉरी, ये कौन सा है यार अमेजोन का, एनीबडी? ग्रेट इंडिया सेल। हाँ, ग्रेट इंडियन सेल। अच्छा, ग्रेट इंडियन सेल जब आता होगा तब 15,000 से बढ़ के ऑफकोर्स 30,000 लोग शायद रोज विजिट करते होंगे वो सेल के वक्त, राइट? सो अगर 30,000 लोग, 15,000 का कैपेसिटी था रूम के अंदर और 30,000 लोग भर दिए गए तो क्या होगा, दम निकल जाएगा सबका। सो सेम चीज रिसोर्सेस के साथ होती है। मतलब है 2 GB का रैम और एंड्रॉइड स्टूडियो के साथ अपना एम्यूलेटर भी अंदर चला रहे हो तो सिस्टम तो जल के खाक ही होगी ना यार। तो सेम चीज हो रही थी। सो इफ वो अगर क्लाउड यूज करते हैं तो क्या होगा कि 15,000 लोग अगर साइट विजिट करते हैं तो 15,000 रिसोर्सेज यूज हो रहे हैं, और 15,000 रिसोर्सेज यूज हो रहे हैं मतलब हर एक रिसोर्सेज का 1 रुपया गिन के चलो तो 15,000 रुपये पे करना है। ये सिर्फ एग्जाम्पल है, डोंट टेक इट वेरी सीरियसली। और अगर आगे जाके 30,000 लोग बढ़ रहे हैं तो ऑटोमेटिकली गूगल क्लाउड क्या करेगा कि रिसोर्सेज अलॉट कर देगा कि भाई इतना इतना इतना, चलो थोड़ा स्पेस बढ़ाओ, स्पेस बढ़ाओ ताकि और लोग आ सके। सो दिस इज द वर्क एंड वर्किंग ऑफ दिस क्लाउड। क्लाउड एक नॉर्मल कंप्यूटर की तरह है, ठीक है? इट इज जस्ट लाइक योर ओन डेस्कटॉप कंप्यूटर जो आप अभी शायद यूज कर रहे हो, या फिर मोबाइल एप्लीकेशन भी, अभी तो मोबाइल भी कह सकते हैं क्योंकि वन प्लस जब से आया है तब से अपन 8 GB रैम वाला लैपटॉप लेते थे, अभी तो 12 GB का तो मोबाइल आता है। सो यू नो ऐसे स्टैंडर्ड बढ़ गए। गरीबों के लिए तो MI बराबर है, मेरे पास MI है। सो इंफ्रास्ट्रक्चर, मैंने जो अभी चीजें बोली वो वैसे मजाक के लिए थी, लेकिन व्हाट आई वाज फोकसिंग ऑन इट वाज ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर। एज आई सेड कि मेरे मोबाइल में अभी, मतलब अभी मेरे में ही छोड़ो, गरीबों वाले नहीं, हेत के पास अगर वन प्लस है तो उसमें अगर 12 GB का रैम है तो ऑफकोर्स उसके पास मतलब यू नो बैकग्राउंड एक्टिविटीज और जो ऑनगोइंग एक्टिविटीज है या फिर साइमल्टेनियस जो मल्टीपल एक्टिविटीज चल रही है उसके लिए उसके पास स्पेस बढ़ जाएगी। स्टोरेज अगर अगर 12 GB का ऑफकोर्स रैम है तो स्टोरेज 128 से ज्यादा ही होगा, तो 128 से 256 GB का स्टोरेज है उसके पास तो मतलब वो ज्यादा चीजें स्टोर कर पाएगा। बट मेरे पास लैपटॉप है जो 2 GB का रैम है, इतना गरीब, और 32 GB का स्टोरेज है। अभी आप इसमें बोलोगे कि भाई तू इसके अंदर 5 मूवी लेके आ तो लैपटॉप का दम निकल जाएगा, राइट? सो इंफ्रास्ट्रक्चर यही चीज है, यानी कि योर फिजिकल डिवाइस के साथ जो आप बातें करते हो, जैसे कि कोई लैपटॉप लेने जाता है तो रैम रोम के बारे में बात करता है, सो दैट इज इंफ्रास्ट्रक्चर व्हाट यू आर गोइंग टू डू, राइट? अगर मैं बड़ी इंडस्ट्रीज की बात करूं या फिर बड़े गूगल क्लाउड की, चलो स्पेसिफिकली बात करूं टेक्निकल टर्म्स में, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि कितने सर्वर आपको अलॉट किए जाएंगे, कितने कंप्यूटिंग डिवाइस, कितने इंस्टेंसेस आपको प्रोवाइड करेंगे, दैट इज ऑल इज अंडर इंफ्रास्ट्रक्चर। और अगर ऐसा बात करें कि इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, तो पहले होता ये था कि जब फर्स्ट टाइम क्लाउड स्टार्ट हुआ तो एक कंपनी थी, अभी मुझे नाम याद नहीं है, उस कंपनी ने सर्वर लिए हुए थे। अभी सर्वर क्या होता है वो यू नो दैट इट इज यू नो बिग डब्बा ऑफ कंप्यूटर्स और बिग डब्बा ऑफ रैम और रोम भरी हुई होती है, जिसके अंदर कंप्यूटिंग पावर मतलब अच्छी खासी होती है, रैम एंड रोम, राइट? सो वो सब यूटिलाइज होता है। लेकिन होता ये था कि कंपनी का यू नो सिर्फ 2 महीना ही वो 15 डब्बे लाके रखे, ठीक है? 15 ऐसे सर्वर लाके रखे थे, ऐसे 2 सर्वर रूम थे मान लो, तो उसमें से एक सर्वर रूम तो हर बार बिना कुछ करे खाली ही रहता था। सिर्फ 2 महीने जब फेस्टिवल का टाइम आता था तभी दोनों सर्वर रूम मतलब एकदम अच्छे से चालू रहते थे। तो उन्होंने क्या किया कि दूसरा जो सर्वर रूम था ना उसको भाड़े पे चढ़ा दिया। व्हाट विल हैपन कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो एक वेस्ट नहीं होगा, और दूसरा खाने की चीज नहीं है वेस्ट वाला, लेकिन इट इज लाइक कि वो पड़ा पड़ा मतलब मेंटेनेंस जो चार्ज देना पड़ता है बार बार वो नहीं देना पड़ेगा। इट विल कंटिन्यूअसली बीइंग यूज्ड बाय अदर कंपनीज और साथ में इनकी रेवेन्यू आती रहेगी। तो अभी हम जो गूगल क्लाउड यूज कर रहे हैं ना वो यही चीज है कि वी आर एक्चुअली यूजिंग देयर कंप्यूटर्स, यहाँ पे बैठे बैठे उनके कंप्यूटर्स यूज कर रहे हैं, राइट? सो दैट इज यू नो इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। नाउ लिटिल बिट मूविंग अहेड, प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, इसमें होता क्या है, यू आर यूजिंग देयर इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है? उनका इंफ्रास्ट्रक्चर अपन यूज करेंगे,
लेकिन अंदर जो सॉफ्टवेयर डालेंगे अपना, जो अंदर जो यू नो यू विल पुट सम सॉफ्टवेयर्स, और यू आर गोइंग टू पुट सम सिस्टम, और यू आर गोइंग टू यू नो ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ अच्छा डालोगे उसके अंदर, गेम कुछ अच्छा डालोगे और खेलोगे, इट बिकम्स अ प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस. नाउ इट इज वर्किंग एज अ प्लेटफॉर्म फॉर यू. मतलब एक कंप्यूटर लाके खड़ा किया आपके सामने, 15 कंप्यूटर रख दिए, यू कैन शो टू पीपल कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बड़ा है. बट उन्हीं लोगों को जब तुम एक वर्किंग एरिया बताओगे और यहाँ पे बताओगे कि हमारे इतने सारे सॉफ्टवेयर सर रन कर रहे हैं, दैट इज प्लेटफॉर्म. यू हैव प्रोवाइडेड प्लेटफॉर्म टू द पीपल टू वर्क ऑन, राइट? नाउ कमिंग टू द सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, जीमेल का मस्त लोगो है, मतलब सबको समझ में आ गया है कि ये कुछ जीमेल सर्विसेज से रिलेटेड है. अभी सास सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, व्हाट इट मींस इज कि ऐसा सॉफ्टवेयर जिसमें ह्यूमन इंटरेक्शन बहुत कम है, मतलब लगेगा ही नहीं. अच्छा, किसी दिन ऐसा हुआ है कि भाई जीमेल का सर्विस बंद हुआ है, लाओ गूगल में फोन करते हैं, भाई बंद क्यों है? नहीं होता है. सो ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस कभी डाउन नहीं जाता है, इट डिपेंड्स ऑन द सर्वर्स. बट सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस का मतलब ये है लेस ह्यूमन इंटरेक्शन एंड यू हैव योर ओन चॉइस. आप खुद जाके साइन अप करो इफ यू वॉन्ट टू यूज द सर्विस, उस सर्विस को यूज करो, लॉग आउट करो, फिर से लॉग इन करो, यूज करो, और अभी आपको जरूरत नहीं है, डिलीट योर अकाउंट एंड गेट बैक टू द पॉइंट. सो दिस कम्स अंडर सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस. मतलब जिसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर यूज होता है, लोगों को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन उस प्लेटफॉर्म का उस तरह से यूज करते हैं कि उसमें कहीं पे भी ह्यूमन इंटरेक्शन की नेक्स्ट टाइम यूजेज नहीं आती है. मतलब जीमेल के आज अचानक से 2 लाख लोग यूटिलाइज करना बंद कर देंगे या फिर ज्यादा बढ़ जाएंगे, तो भी जाके क्लाउड में उनको कोई इफेक्ट नहीं होने वाला है. यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्लेटफॉर्म विल रिमेन स्टेबल अंटिल अनलेस यू आर यू नो यूजिंग द सॉफ्टवेयर. सो दिस ऑल IaaS. अच्छा, इस चीज को ऐसे पढ़ना है, इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, मतलब IaaS, आस पास और सास. अच्छा, मजाक नहीं है ये सच में ऐसे ही पढ़ते हैं. इट इज आस पास और सास, द वन द पीपल हु आर वेरी न्यू टू इट. अच्छा, ये मैंने समझा दिया नहीं? अच्छा, स्लाइड करनी रह गई, कोई बात नहीं. चलो ये ओके, आई जस्ट वॉन्ट टू गेट अ क्विक कॉल. अच्छा, मेरा पूरा स्क्रीन शेयर था, मुझे कुछ दिखा नहीं है. ग्रेट इंडियन सेल, अच्छा ओके, थैंक यू. ओवरलोड और क्रैश, श्रेयस एक क्रैश हो जाएगा. ओके ओके, दैट ऑल थिंग्स वेर अर्लियर. ठीक है, चलो 39 पीपल है, मतलब मेरा प्रेजेंटेशन काम कर रहा है, लोगों को पसंद आ रहा है, थैंक यू गाइस. अच्छा, दूसरी एक और बात, मुझे ये बताओ कि कहीं पे लैग नहीं हुआ ना? बढ़िया, अब मेरे पास सिर्फ 2-3 मिनट है क्लाउड में आगे वो समझाने के लिए. ओके थैंक्स गाइस. तो मैं बस थोड़ा सा समझा देता हूँ. हाँ, अभी देखो क्लाउड में है ना, अपना गूगल क्लाउड की बात करते हैं. जब भी अपने को, अभी सब लोग आईटी कंप्यूटर बैकग्राउंड से, एंड्रॉइड स्टूडियो के बारे में सबको पता है, नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं इतना बता देता हूँ कि अगर किसी कोडिंग प्लेटफॉर्म अगर आप ओपन करना है, ठीक है, कोड एडिटर ओपन करना है, विजुअल स्टूडियो कोड, ठीक है, तो मैं ये मान लेता हूँ कि विजुअल स्टूडियो कोड बहुत बड़ा एप्लीकेशन है, बहुत ज्यादा हैवी है, ठीक है, एंड वो कंप्यूटर में रन यू नो इस कंप्यूटर में नहीं हो रहा है, दूसरे कंप्यूटर में हो रहा है. इसका मतलब क्या है? यू हैव चेंज्ड योर इंफ्रास्ट्रक्चर. क्योंकि 2 GB की रैम से आप 4 GB या 8 GB में अपग्रेड करोगे तो आपको क्या मिलेगा? स्पीड, उसका पावर सब बढ़ जाएगा, ठीक है. अच्छा, आपको अगर ऐसा बोले कि आपको मैं हर रोज एक नया सॉफ्टवेयर दूंगा, आपको 4 से 6 कंप्यूटर दूंगा, मैं 6 कंप्यूटर, सब में कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट डिफरेंट है, कौन सी कॉन्फ़िगरेशन है मैं ये नहीं बताऊंगा, पर आपको है ना सारे सॉफ्टवेयर को रन करना है, जिसमें सबसे अच्छा रन होता है ना उसका कॉन्फ़िगरेशन आपको खुद ही डिसाइड करना है. मान लो कि क्वालकॉम आपकी कंपनी है या फिर इंटेल आपकी कंपनी है, तो क्या होगा? सो इट मीन्स यू हैव टू मैनेज योर ओन इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है. मतलब आगे जाके आपको कौन से कंप्यूटर्स रखने हैं, कौन से कंप्यूटर्स नहीं रखने हैं, कितने सर्वर्स लाने हैं, कितने सर्वर्स नहीं चाहिए, ये फालतू का डिवाइस है ये नहीं चाहिए, ये सारा जो मैनेजमेंट है दैट इज नोन एज इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट, ठीक है. कॉलेज में आने से पहले बहुत सारे लोग बोलते हैं कि एक बार कॉलेज जाके आना, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर देख लेना बराबर,
અને 12માં હતા ને એટલે આપણે બધું પૂરું કર્યું હોય ને એના પછી લોકો કહે કે એક વાર જાકે દેખ લેના કે કોલેજ સહી સલામત હે યા નહીં, ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર ઠીક હે કે નહીં. તો વો ચીઝ હોતી હૈ ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર. સો સેમ ચીઝ યહાં પે ભી ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર ઠીક હૈ. તો અગર એસા સબ આપકો મેનેજ કરને મેં બહોત જ્યાદા કંટાલા આતા હૈ તો ગૂગલ ક્લાઉડ આપકે લિયે હૈ. તાલિયા. इसका मतलब यह है कि यहाँ पे सारी चीजें सर्विसेज मैनेज्ड है, ऑलरेडी मैनेज्ड है. यानी कि अगर आप हैवी एप्लीकेशन लाते हो तो गूगल क्लाउड ऑटोमेटिकली अपने आप को एडजस्ट कर लेगा कि अच्छा ये एप्लीकेशन है, अच्छा इतना सारा इतना बड़ा कोड है, इसमें टाइम लगेगा तो मुझे थोड़ी कंप्यूटिंग पावर मतलब अपनी रैम जो है वो बढ़ा देनी पड़ेगी. तो आप ऑटोमेटिकली रैम बढ़ा सकते हो ठीक है. और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैंने 5 GB स्टोरेज पहले लिया था और मैंने जो 10 GB अंदर डाला तो कैसे घुस गया उसके अंदर, उसका मतलब है गूगल क्लाउड ने खुद ही स्केल किया है, दैट इज मैनेज्ड सर्विस का यूज हुआ है. सो दिस इज नोन एज मैनेज्ड सर्विस. अच्छा अगर एप्लीकेशन डेटा की बात करें तो जहां पे स्टोरेज की बात आती है ना तो गूगल क्लाउड में देयर आर 5 डिफरेंट टाइप्स ऑफ यू नो स्टोरेज काइंड ऑफ थिंग. इससे ज्यादा भी होंगे बट फिलहाल के लिए अपना बिगिनर स्टेज के लिए लेट अस डू दिस, क्योंकि यू नो बहुत सारे काइंड ऑफ स्टोरेजेस अपने को मिल जाएंगे. बट हियर क्लाउड स्टोरेज मतलब कि एक स्टैटिक स्टोरेज है. यहाँ पे जूता या फिर यहाँ पे ये जो भी दिखाया हुआ है दैट इज ऑब्जेक्ट डेटा लाइक मल्टीमीडिया. मतलब यहाँ पे फोटो वोटो कुछ रखना है नॉर्मली तो गूगल ड्राइव जो है आपका स्टैटिक स्टोरेज हो जाएगा, मतलब मोस्ट प्रोबेबली एक स्टैटिक स्टोरेज दिखेगा. सो वो क्लाउड स्टोरेज कहते हैं उसको. 15 GB का आपको क्लाउड स्टोरेज फोकट में मिलता है ना, वो गूगल क्लाउड को खुद मतलब रिसोर्सेज उनके यूज होते हैं. चलो उसके बारे में बाद में बात करेंगे. क्लाउड डेटा स्टोर और बिग क्लाउड बिग टेबल. अभी ये किस लिए है तो ये हाई वॉल्यूम ऑफ डेटा या फिर सेमी स्ट्रक्चर डेटा लाइक स्ट्रीमिंग और गेमिंग डेटा. यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है मैंने वही पढ़ा है, रीजन बिंग क्योंकि ये यही चीज है. अगर आप गेमिंग करते हो या फिर कोई हाई वॉल्यूम ऑफ डेटा के साथ डील करते हो, दोज आर मशीन लर्निंग एक्सपर्ट्स एंड दोज आर वर्किंग विद दैट यू नो सेमी स्ट्रक्चर डेटा सब बिखरा पड़ा है यहाँ पे, तो उनके लिए क्लाउड डेटा स्टोर क्लाउड बिग टेबल ये दोनों चीजें अच्छी काम लगती है. Now you are moving on to something else. अभी थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स जो है 5th semester को तो पता ही होगा रिलेशनल डेटा क्या होता है और वो सब क्या होता है ठीक है. सो SQL, NoSQL, NoSQL जो भी लोग इतना स्टाइल में बोलते हैं वो जो भी है, सो वो सब चीजें जो है वो क्लाउड SQL और उसके लिए सेपरेट क्लाउड स्पैनर ये दोनों चीजें आपको अवेलेबल है, जिसमें आप रिलेशनल डेटा यानी कि फॉर एग्जाम्पल ई कॉमर्स वेबसाइट है, छोटी सी ई कॉमर्स वेबसाइट है, गरीबों वाली दुकान है अपनी, जिसमें कस्टमर आईडी नेम और प्रोडक्ट नेम और प्राइस ये 4 कॉलम है, ऐसा कुछ स्टोर करना है, यूज क्लाउड SQL. मजा आता है, इट इज यू नो वेरी कन्वीनियंट टू यूज. यहाँ पे आपको शायद क्वेरी लिखनी भी नहीं पड़ती है, उसके बिना सब काम होता है. सो इट्स ग्रेट प्लेटफॉर्म. गूगल क्लाउड की बात कर रहा हूँ. अभी एप्लीकेशन लॉजिक है जो अभी यू नो अपना डेवलपर साइड पे आ जाते हैं, जो मेरा काम नहीं है एक्चुअली. आई एम नॉट अ गुड कोडर. शायद जॉय जॉइंड है, ही इज अ गुड कोडर. हेत है, ही इज अ ग्रेट कोडर. बहुत सारे सब लोग मतलब यहाँ पे है, जैसे कुछ लोग है आई डोंट नो इवन द नेम्स. सो उनको अभी एप्लीकेशन लॉजिक लिखना है यानी कि यूजर का डेटा कैसे मैनेज किया जा सके. API के gateways यानी कि बैकएंड के एप्लीकेशन को अगर जो फ्रंट एंड का जो चीज है उन सब से कैसे इंटीग्रेट करना है या फिर पेमेंट कैसे ऐड करना है, ये सब एप इंजन और कंटेनर इंजन में होता है. कैसे होता है वो मैं अभी नहीं बता पाऊंगा, अभी वी हैव वेरी लेस टाइम, आधा घंटा है अपने पास, मैं बाद में टूल टू क्विक लैब कंप्लीट करना है अपने को. अच्छा गूगल सर्विस का इंटीग्रेशन. अच्छा कैन एनीबॉडी टेल मी कि यूट्यूब का या फिर चलो यूट्यूब का छोड़ो गूगल मैप्स का इंटीग्रेशन कहाँ कहाँ पे हुआ है. आई एम टॉकिंग अबाउट इंटीग्रेशन. जोमेटो स्विगी राइट. Lots of Uber, Ola, बराबर. Android Auto, Carlink, ठीक है. अच्छा, I'm not, please, अपने जो core team member है शांत रह जाओ. दूसरे लोग please answer the question because it will be yeah delivery tracking apps of course. Almost all apps with GPS requirement, बराबर है. सही बात है. हर जगह मतलब देखो GPS ट्रैकिंग. अच्छा हाँ वो अपन कह सकते हैं या नहीं कह सकते मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना चीज बताऊंगा जहां पे आपको मैप दिखेगा ना वो मोस्ट ऑफ द टाइम नॉट ऑल द टाइम मोस्ट ऑफ द टाइम दैट इज द इंटीग्रेशन ऑफ गूगल मैप्स. ओके सम और द अदर टाइम यू माइट फाइंड वीडियो प्लेयर्स जो एम्बेड किए गए हैं या फिर
जब भी आप यू नो लिंक कोई है पर्टिकुलर शेयर करते हो और वो प्राइवेट है, मतलब वीडियो प्राइवेट है, जिसने आपको यू कैन यू नो देर आर सेवरल ऑप्शन इन यूट्यूब की आप अगर वो लिंक शेयर करते हो तो जिसके पास लिंक शेयर किया ना उनको ही मिलेगा पब्लिकली, इट वॉन्ट बी विजिबल. दोज काइंड ऑफ प्राइवेट वीडियोज, दीज आर नॉट इंटीग्रेशन बट दीज आर एक्चुअली द सर्विसेज ऑफ यूट्यूब, राइट. इंटीग्रेशन अब क्या होगा, नाउ यू आर एम्बेडिंग योर यूट्यूब वीडियो टू अ वेबसाइट, बट उसके अंदर तुमने कुछ चेंजेस किए कि कोई बंदा इस यूट्यूब वीडियो का स्पीड नहीं बढ़ा पाएगा, ये वो नहीं कर पाएगा. अगर उसमें चेंजेस किए, दैट बिकम्स एन इंटीग्रेशन. जैसे कि उबर ओला की बात करूं तो उबर जो है दैट इज अ बेस्ट एग्जाम्पल. क्या मस्त छोटी छोटी गाड़ियां उसमें दिखती है, और अपना जब गूगल मैप यूज करते हैं तो घटिया सा एक एरो बीच में आता है जो हर बार घूम जाता है कहीं ना कहीं में. और उबर ओला में बहुत बढ़िया चीज मतलब उन्होंने इंट्रोड्यूस की कि छोटी सी गाड़ी रखी है एंड इट इज मूविंग, वाओ क्या मजा, मस्त दिखता है वो. सो दैट इज एन इंटीग्रेशन ऑफ गूगल सर्विसेस. हास क्लाउड खत्म हुआ, सो लेट्स गेट सेट टू अवर नेक्स्ट पोर्शन जहां पे मैं क्विक लैब्स के बारे में बताऊंगा. बट लेट मी जस्ट आस्क क्वेश्चन. इफ अच्छा किसी ने लिखा था ओम, एप्स दैट रिक्वायर लोकेशन. यस ओम, वो जो एप्स जो लोकेशन यूज करते हैं ना, दैट इज आई थिंक इट्स अ डिफरेंट पोर्शन. उसमें गूगल मैप्स का इंटीग्रेशन पता नहीं, बट गूगल मैप्स का इंटीग्रेशन इट्स अ सेपरेट स्टफ जहां पे मैप का यूज करते हैं वो लोग, है ना. जैसे कि मैंने वो अभी एग्जांपल दिया वो गाड़ी वाला, ओला उबर वाला, है ना, वो मस्त होता है. तो ये इंटीग्रेशन कहते हैं अपन, जिसमें लोकेशन की रिक्वायर. अभी एप्स तो है ना इतना घटिया है ना, स्नैपचैट और व्हाट्सएप. हाँ व्हाट्सएप में है, जैसे कि वो लाइव एप्लीकेशन वो शेयर करते हैं. स्नैपचैट में मैं स्नैपचैट यूज नहीं करता, पता नहीं भाई अकाउंट होगा, यूज नहीं करता. अच्छा एवरीबडी वॉज क्लियर टिल दैट पॉइंट, जब अभी तक मैंने जो भी समझाया या फिर कुछ भी क्वेश्चन है एनीथिंग. ओके इट वॉज क्लियर. कोई क्वेश्चन है यू कैन आस्क. कोई क्वेश्चन नहीं, ओके लेट मी जस्ट मूव अहेड विद दिस. क्विक लैब की भी पीपीटी मैंने बनाई है, मैंने तो नहीं बनाई एक्चुअली, बट लेट मी जस्ट गो अहेड एंड स्टार्ट द वर्क विथ डायरेक्ट यू नो हैंड्स ऑन. मैं आपको बता देता हूँ. सबसे पहली चीज, अच्छा कोई मुझे अनम्यूट करके हेत या कुशल बता देना, माय इनकॉग्निटो टैब इज विजिबल ना. Yes. Yes, it is visible. ओके सो सबसे पहला आपको काम क्या करना है पता है, अपना खुद का मेल ओपन करके. अच्छा यहाँ पे दिस इज अगेन अ वेरी कॉन्फिडेंशियल, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है. अच्छा ऐसा वाला कोड मिला है क्या, सबको मिला है ऐसा कोड मिला है या लिंक मिली है किसी को. एवरीबडी हैज रिसीव्ड मेल. ओके जिन लोगों को मेल नहीं मिला है ना, दे आर एक्चुअली नॉट एलिजिबल एंड देर इज नो चांस यू कैन ज्वाइन दिस प्रोग्राम. सो प्लीज डोंट रिक्वेस्ट अबाउट इट. बट हाँ मैं इतना श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि जनवरी या फेब्रुवरी में प्रोग्राम वापस से आएगा एंड यू विल बी एबल टू एंजॉय इट अगेन. ये प्रोग्राम वापस से आने वाला है. जो लोगों को, जिन लोगों को चांस नहीं मिल रहा है, वेदर देवर योर फ्रेंड्स रिलेटिव फैमिली मेंबर्स जो भी है, नेक्स्ट टाइम जो होगा वो ओपन टू ऑल प्रोग्राम शायद होगा. सो यू कैन एक्सपेक्ट दिस. ओके तो सबको मेल आया है, आई एम एक्सपेक्टिंग दैट कि सबको आया होगा. और ऐसा एक, इधर गया मेरा टैब, हाँ ऐसा एक कोड होगा राइट. सो व्हाट यू नीड टू डू, जंप इनटू, अच्छा ये स्क्रीनशॉट भी दे हैव प्रेजेंटेड, लेट मी जस्ट शो इट टू यू गाइस सो इट विल यू नो. अरे यार सिंगल साइन ऑन उन्होंने किया हुआ है एनेबल्ड, सो दिस स्क्रीनशॉट इज वोंट बी विजिबल. लेट मी जस्ट See if I can show you that. हाँ ऐसा एक पॉपअप आएगा, योर एक्सेस कोड. नाउ वॉट यू नीड टू डू, यू जस्ट हैव टू कॉपी दिस कोड और वो कोड यहाँ पे पेस्ट करना है. आई एम नॉट अ रोबोट पे क्लिक करना है. ओके आई एम सॉरी, आई एम नॉट अ रोबोट पे क्लिक करना है एंड जस्ट हैव टू सबमिट इट. ओके अभी इससे होगा क्या, कोई चेंज नहीं दिखा, बट यू कैन सी इट हियर. यहाँ पे कैंपेन नाम आ गया और यहाँ पे इतना बड़ा यूआरएल बढ़ गया, ठीक है. सो इफ दिस हैपेंस इट मींस यू आर ऑन द राइट ट्रैक. साइन इन करना है
एनरोल करना है और पढ़ के ये स्टार्ट करना है, लेकिन लेट मी जस्ट नॉट डू दिस राइट अवे बिकॉज ये जो कोड है दैट इज नॉट फॉर मी, सो आई कांट यूज इट. ओके, सो आई एम मूविंग ऑन टू quicklabs.com. मैं ऐसा एज्यूम कर रहा हूं कि आप लोगों ने वो काम किया, ठीक है. साइन इन करना है, साइन इन भी गूगल साइन इन. प्लीज ट्राई कि आप साइन इन यूजिंग गूगल ही करें. आउटलुक वाला जो पैशन है ना वो बाद में करना, बट इफ यू आर यूजिंग यू नो साइन इन विद गूगल इट विल बी वेरी इजी फॉर यू. आई एम जस्ट राइटिंग इन माई ओन ईमेल. खुद का पासवर्ड डालना है और ओ साइन इन अवेलेबल एंड ऐसा कुछ आपने किया हो देन यू हैव टू डू दैट एंड योर अकाउंट विल बी ओपन्ड. अच्छा, मैं माय लर्निंग में यहाँ पे पब्लिक प्रोफाइल होता है, सो ऐसा पब्लिक प्रोफाइल दिखता है. यहाँ पे अगर स्किल बैच दिखे ना तो नया अकाउंट बना देना है. यहाँ पे मेरा कोई भी स्किल बैच यहाँ पे शायद नहीं दिख रहा है, राइट. स्किल बैच कैसा दिखता है मैंने पहले ही बताया. सो लेट नाउ लेट्स मूव ऑन. अच्छा, मैंने 96 लैब्स कंप्लीट किए. वाओ, नाउ व्हाट आई विल डू इज, जो फॉर एग्जांपल कि मुझे ये लिंक मिला था, जो गूगल का मेल आया उसमें ये लिंक मिला था और ये कोड मिला था, ठीक है. अच्छा, वही मैं करता हूँ, यहाँ पे भी वही करना है. लॉग इन करने के बाद ही ये चीज करना पॉसिबल हो तो अपने मतलब. शिट, पॉसिबल हो तो इनकॉग्निटो में चालू करना. जैसा मैं स्टेप फॉलो कर रहा हूँ डू सेम लाइक इट. अभी ऐसा जरूरी क्यों है पता है, ये एक डेलिकेट मतलब एक बहुत ज्यादा नाजुक सा प्लेटफॉर्म है, इस पे कुछ भी अगर उल्टा सीधा होता है ना तो वो नहीं लेता है. अभी ये साइन इन का वापस से मांगेगा, बट यू हैव टू डू इट बिकॉज यहाँ पे क्या कैंपेज URL एक बार छप गई होगी. और साइन इन विद गूगल का मेरा इंटेंशन इसलिए था कि फट देके देखो ये तुरंत हो गया, ठीक है. यू हैव एनरोल्ड इन द क्वेस्ट और अभी भी ये कैंपेज URL यहाँ पे दिख रहा है, मतलब यू आर स्टिल ऑन द राइट एंड द गुड ट्रैक. अभी मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी 800 क्रेडिट है, तो ध्यान इधर मत देना. तो मैं पहले से ही बता देता हूँ, यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी 800 क्रेडिट है, तो मुझे ऐसे अभी नहीं मिला है, ये पहले से था. मैंने बहुत सारा कुछ कंप्लीट किया हुआ, तो मैं हैंड्स ऑन लैब जो फर्स्ट वाला है वो आपको कंप्लीट करना है, राइट. शायद ये आपका ऑटोमेटिक ऐसा ओपन हो जाए. अगर ऐसा ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है तो डू चेक दिस लिंक अगेन कि कैंपेज में यही दिखा रहा है या नहीं. अभी एक अच्छी सी चीज, शांति से सुनना, स्टार्ट लैब जो है वहां पे एक बार ही क्लिक करना. कितने बार करना है? एक बार ही करना है. अगर 5-6 बार क्लिक किया तो पॉसिबल है कि शायद आपका क्विक लैब अकाउंट पहले तो बैन हो सकता है, दूसरी बात है हैंग हो सकता है. आपका ही नहीं, आपके मतलब ऐसा नहीं चाहने वालों का तो नहीं बोल सकते, लेकिन ऑलमोस्ट सब लोगों को इश्यू आ सकता है बाद में, क्योंकि मैंने बोला ना डेलिकेट प्लेटफॉर्म है बहुत ज्यादा. आई एम नॉट अ रोबोट पे क्लिक करना है और शांतता ठेवा. ऐसा एक खुलेगा, इसको अपन कहते हैं लेफ्ट पैनल, और कुछ ज्यादा बड़ा नाम है नहीं. टाइमर है इसमें, हमेशा 20 मिनट ज्यादा होती है, रिक्वायरमेंट से 20 मिनट ज्यादा होती है. यहाँ पे बहुत सारी चीज लिखी हुई है, इफ यू आर इंटरेस्टेड यू कैन यू नो गो अहेड एंड रीड दिस स्टफ. आई एम नॉट इंटरेस्टेड एट ऑल, क्योंकि मैं यहाँ पे सब कुछ आपको बोल बोल के बताने वाला हूँ. इसमें प्री रिक्विजिट क्या चाहिए पता है? इंट्रोडक्टरी लेवल लैब का एक अनुभव होना चाहिए, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि तुम्हें किसी चीज के अनुभव की जरूरत नहीं है, बिकॉज मैं ही यहाँ पे पूरा इंट्रोडक्शन दूंगा. ओपन गूगल क्लाउड कंसोल जो है वहां पे क्लिक करना है. अच्छा, यहाँ पे अगर आपको ऐसा ना दिखे ना तो यूज अनदर गूगल अकाउंट करना है, यहाँ पे खुद का साइन इन नहीं करना है. मैं बार बार ये चीज रिपीट करूंगा कि खुद का साइन इन नहीं करना है. यहाँ पे यूजर नेम दिया है वो कॉपी करो, यहाँ पे पेस्ट करना है, और ये हर बार ऐसा ही करना है. हर एक लैब के लिए ये चीज डिफरेंट होगा, तो ये सेव करने की जरूरत नहीं है. जितनी भी बार आप स्टार्ट लैब पे क्लिक करोगे ना, आपका पासवर्ड बदलेगा, यूजर नेम बदलेगा. एम आई क्लियर हियर? सब लोग मेरे को चैट में बोलो कि हाँ भाई क्लियर है, क्योंकि मेरे को ऐसा कोई भी मतलब बाद में मत पूछना कि ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ. सबको समझ आ रहा है बराबर, राइट.
सो यू हैव टू डू लाइक दैट. यहाँ पे अपना फोन नंबर या फिर ईमेल आईडी रिकवर करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ टेम्पररी ईमेल आईडी है, बहुत टेम्पररी है. सो कन्फर्म इट, सिंपली कन्फर्म इट, और आप फाइनली यू हैव एंटर्ड इनटू द गूगल क्लाउड कंसोल. नाउ वन इम्पोर्टेंट थिंग, अच्छा ये सब जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो एक्सेप्ट कर ही देना, और कोई चारा होता नहीं है वैसे अपने पास. ओके, नाउ डू रिमेम्बर वन थिंग, यहां पे जो आप एक्टिविटी कर रहे हो या फिर यहां पे एक्टिविटी कर रहे हो, ये दोनों चीजें लिंक्ड है, एक दूसरे के साथ अच्छे से कनेक्टेड है. तो अगर यहाँ पे आपने कोई भी ऐसी फालतूगिरी की जो यहाँ पे लिखी हुई नहीं है, ये बीच में जो मैं ऐसे स्क्रॉल कर रहा हूँ, दैट इज योर लैब मैनुअल. अगर अपन ने यहाँ पे कुछ भी चेड़े किए ना, पर गुजराती में चेड़ा कहिए ना, एवं कहीं भी करू ने, तो आज एक अकाउंट है क्विक लैब बैन थी जैसे, बंद थी जैसे. अभी मैं क्या बोलू, वो ऐसा होता क्यों है पता है? क्योंकि ये जो आप इंफ्रास्ट्रक्चर ओपन करके बैठे हो, वो आपका फ्री इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है. पहली बात, यू आर यूजिंग इट फॉर फ्री, बट एक्चुअली ये जो क्रेडिट आपको मिल रहा है, दिस क्रेडिट्स आर नॉट फ्री. वन क्रेडिट कॉस्ट यू $1, आई गेस. ओके, वैसे तो फ्री में, मुफ्त में, पॉकेट में मिलते हैं. गूगल हमेशा सबको फ्री में बांटता रहता है, हर मतलब छोटी मोटी इवेंट पे, लेकिन वैसे ये फ्री नहीं है. तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करने के लिए यू मस्ट हैव द क्रेडिट्स, और अपना दिमाग लगाने का नहीं इसमें, जो बीच में दिया है वही चीज करने का. तो धीरे धीरे इसको स्क्रॉल करने का, बीच में जो जो एक्टिविटी आती है वो चीजें करती जाने की. ओके, ये बाय क्रेडिट का ऑप्शन है, वो सब मत सोचना अभी, इट इज नॉट दैट इम्पोर्टेंट. स्टार्टिंग अ लैब, यू हैव जस्ट स्टार्टेड अ लैब. अच्छा, ये जो है ना जीसीपी प्रोजेक्ट आईडी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर यूनिवर्सिटी में एनरोल करते हैं ना, तो वी गेट एन एनरोलमेंट नंबर, राइट? सबको पता है. सो जब भी हम कोई प्रोजेक्ट पे काम करते हैं, जब भी कोई यू नो क्लाउड कंसोल के अंदर एंटर होता है, वी गेट अवर सेपरेट यूनिक आईडी. यहाँ पे जो यूनिक आईडी दिखेगा ना, वही चीज यहाँ पे होगा, मतलब यू कैन मैच इट. जीसीपी के बाद 03 है, D8A, सो यहाँ पे भी वही होगा. एंड अगर ऐसा नहीं है, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कुछ चेंजेस है, तो यहाँ पे क्लिक करना है, और यहाँ पे बहुत सारा लिस्ट दिखेगा. अगर आपको लगता है कि वो प्रोजेक्ट आईडी नहीं है, तो ये वाला प्रोजेक्ट आईडी ढूंढना है, खोजना है, और उस पर क्लिक करके ओपन करना है, राइट? बिकॉज मैंने बोला ना, अगर ये चीज एक दूसरे के साथ मैच कर रही है, मतलब ये दोनों चीजें एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, आपका इवेल्यूएशन होगा. अभी टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग, समझने की बात है. अभी कौन सी ऐसी चीज है जिसको क्लिक करने से एक टेम्पररी एनवायरनमेंट क्रिएट हुआ? ये जो है ना ऑटोमेटिक, मतलब ये टेम्पररी एनवायरनमेंट है जिसपे आप काम करने वाले हो, ये कैसे हुआ? तो स्टार्ट लैब पे अपन ने क्लिक किया, तब ऐसा हुआ. अभी टाइम अगर है 00 पे रीच कर जाएगा ना, तो मैंने बोला था कि ये हर बार आपका नया आएगा. तो इसमें ऐसा लिखा है कि यू विल लूज ऑल द एक्सेस टू योर टेम्पररी गूगल क्लाउड एनवायरनमेंट. ऑफकोर्स सब मतलब लूज हो जाएगा. अच्छा, इसमें मैं दो चार आंसर ऐसे है जो गलत करूंगा, ताकि आपको पता चले कि व्हाट विल हैपन इफ यू डू इट रॉन्ग. इट्स फाइन. अभी कुछ लैब है ना ट्रैकिंग होती है, मतलब यहाँ पे स्कोर आएगा, नेक्स्ट लैब होगी ना उसमें यहाँ पे स्कोर दिखेगा, वो स्कोर अगर 100/100 हुआ तभी जाके आप आगे बढ़ पाओगे. सो यहाँ पे कंप्लीशन ऑफ द हैंड्स ऑन लैब, ओके, सब यहाँ पे मैं ट्रू कर रहा हूँ. ऑर्डर टू रिसीव कंप्लीशन क्रेडिट, अ लैब दैट इज ट्रैकिंग मस्ट बी कंप्लीटेड. अच्छा, कुछ लैब ट्रैक होती है, मैंने बोला ना दोनों चीजें कनेक्टेड है. तो यहाँ पे जो एक्टिविटी लिखी है, अगर वहां यहाँ पे आपने कंप्लीट नहीं किया ना, तो आपको यहाँ पे क्रेडिट नहीं मिलेगा. सो डू इट वाइसली, सब कुछ पढ़ो, अच्छे से करो. मैंने ये सब पढ़ा हुआ है, दैट्स व्हाई आई एम स्क्रॉलिंग डाउन. ये सब हमने अभी अभी मैंने आपको दिखाया. अभी ये जो लेफ्ट पैनल है, यहाँ पे आपको क्या चीज नहीं दिखती है? प्रोजेक्ट आईडी है, हाँ है. पासवर्ड दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है. ओपन गूगल कंसोल, हाँ यहाँ पे दिख रहा है. सिस्टम एडमिन, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे. यूजर नेम जो है लेफ्ट पैनल में, ये वाला ईमेल आईडी जैसा, ऐसा एग्जांपल दिया है. इज अ क्लाउड IAM आइडेंटिटी. अच्छा, क्लाउड IAM, भारी वर्ड आया. इसमें होता क्या है पता है? सबने गूगल ड्राइव यूज किया है, और एक दूसरे के साथ हर बार प्रैक्टिकल शेयर करते हो. जैसे मैं दूसरों से प्रैक्टिकल मांगता हूँ ना, तो सब लोग गूगल ड्राइव में देते हैं, और कुछ लोग इतने हरामखोर होते हैं ना कि गूगल ड्राइव में देते हैं पर डाउनलोड का एक्सेस नहीं देते, ठीक है? अभी कुछ ऐसे हरामी भी होते हैं कि एडिटर का ही रोल दे देते हैं, वापरो, मतलब आप उनकी फाइल्स डिलीट भी कर सकते हो, राइट?
ऐसा है, ठीक है, तो वही चीज होती है क्लाउड आईएम आइडेंटिटी। तो ज्यादा दिमाग लगाने का ही नहीं, क्लाउड आईएम आइडेंटिटी आगे जाके कोई बोले तो क्या आंसर होना चाहिए, कि जैसे हम गूगल ड्राइव में सबके साथ चीजें शेयर करते हैं, वैसे अगर हमें गूगल क्लाउड के अंदर चीजों को शेयर करना है तो हमारे पास होता है आईएएम आइडेंटिटी। ठीक है, यहाँ पे हम लोगों के साथ रिसोर्सेस शेयर कर सकते हैं। वर्ड थोड़ा सा एकदम हाईफाई डाला है क्योंकि गूगल क्लाउड है भाई, फालतू की चीज तो है नहीं। यहाँ पे दिखा है मेंबर्स रोल्स, राइट, एवरीथिंग इज देयर। यहाँ पे देखो एडिटर का रोल है, यहाँ पे ओनर का रोल है, एडिटर एंड व्यूअर दोनों का रोल दिया है इसको। सो दिस इज द स्टफ। सो ये क्या ट्रू है, ये जो है ना आपका। अच्छा, आप जब किसी के साथ ड्राइव का लिंक या कुछ शेयर करते हो तो आप उसका पता है ईमेल आईडी मांगते हो, यहाँ पे लिखना होता है कि ईमेल आईडी लिखा और शेयर किया, शेयर के बटन पे क्लिक किया। वैसे अगर लिंक शेयर कर रहे हो वो दूसरी बात है, तो ईमेल आईडी से सब कुछ होता है। तो यस इट इज ट्रू। अभी ये प्रोजेक्ट है गूगल क्लाउड कंसोल के अंदर, जो प्रोजेक्ट सेक्शन है मैंने आपको अभी भी बताया कि ऊपर क्लिक करके वही प्रोजेक्ट सिलेक्ट करना है जो यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट आईडी दिखाई देता है। दैट्स अ वेरी सिंपल थिंग। ऑर्गेनाइजिंग एंटिटी फॉर एनीथिंग यू बिल्ड विद गूगल क्लाउड, वो क्या चीज होता है, मतलब ऐसी एंटिटी जिससे पता चलता है कि आप गूगल क्लाउड में जो चीज बना रहे हो वो उस चीज से एसोसिएटेड है। अच्छा, ये समझ नहीं है तो सिंपल चीज में, आप गणपत यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, कैसे पता चलेगा? आपके पास आपका सेपरेट आपके पास आपका आईडी है ना, तो सिंपल इट इज लाइक दैट। गूगल क्लाउड प्रोजेक्ट, अच्छा यूजर नेम से पता चलेगा? नहीं, प्रोजेक्ट आईडी से पता चलेगा, राइट? सो यू हैव टू रिलेटेड विथ, मैंने बोला था ना मेरा अच्छा एक्सपर्टाइज इसी चीज में कि मैं टेक्निकल थिंग को नॉन टेक्निकल बना के उसको अच्छे से समझा सकता हूँ। सो दिस इज व्हाट आई एक्सप्लेन। अगर किसी को लगता है दिस इज अ वेग वे, फालतू चीज है, तो दैट कैन हैपन, बिकॉज अगर आपको पहले से चीजों के बारे में पता है तो ये थोड़ा सा ट्रिक, मतलब जो भी मैं बोल रहा हूँ थोड़ा सा फालतू भी लगेगा, राइट? सो रिलेटेड विद द यू नो ओवरऑल सराउंडिंग थिंग्स, इट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड। क्विक लैब के जो रिसोर्सेज है, अरे बहुत फालतू क्वेश्चन है, आप डिलीट या मॉडिफाई नहीं कर सकते। अच्छा, ईमेल आईडी बदल सकते हो? अबे नहीं बदल सकते, सब चीजें रीड ओनली है, ठीक है। क्विक लैब रिसोर्सेस है, ये जो है वही, ये प्रोजेक्ट है क्या? ये कोई प्रोजेक्ट नहीं है, ये तो सिर्फ लैब के मतलब क्रेडेंशियल है। अच्छा, नेविगेशन मेनू एंड सर्विसेस, ये बहुत बढ़िया चीज है। इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड इन गूगल क्लाउड, डू हैव अ लुक एट इट। लॉट्स ऑफ पीपल आर नाउ यूजिंग वर्डप्रेस, ठीक है। वर्डप्रेस एक ओपन सोर्स सर्विस है, अपने कंप्यूटर में वो फ्री में डाउनलोड होता है, तो गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म में कैसे करेंगे? क्योंकि मैंने बोला ना गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म आपका कंप्यूटर ही है, यही समझ के चलने का है। आपका कंप्यूटर कहाँ कहाँ शेयर होता है वो इससे पता चलेगा। गूगल क्लाउड का एपीआई अगर आप कहीं पे यूज करते हो, मैंने बोला ना वो एपीआई मतलब क्या बोल रहा था मैं, मैप्स, गूगल मैप्स यूज करना है तो कहाँ से लेने का, तो यहाँ से लेने का। मार्केट प्लेस में क्या मिलेगा? मार्केट प्लेस में वो सारी चीजें मिलेगी जो ओपन सोर्स है। पीपल यू नो आर यूजिंग मोंगो डीबी, या फिर कुछ ऐसा मोंगो डीबी सर्वर्स यूज करते हैं, या फिर वर्डप्रेस यूज करते हैं, तो वो सब उनको यहां से मिल जाएगा, मार्केट प्लेस में अवेलेबल होगा। बिलिंग मतलब पैसा। लैपटॉप अगर खरीदते हो तो उसके बाद भी मेंटेनेंस चार्जेस रहता है, या फिर इलेक्ट्रिसिटी के साथ कनेक्ट करना पड़ता है ना, दैट इज बिलिंग सेक्शन। सो एवरीथिंग यू गेट हियर, दिस इज द नेविगेशन बार, इसको हैमबर्गर मेनू बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे हैमबर्गर जैसा साइन है, ठीक है। सो एंथोस, ये सारी चीजें नई नई आ रही है अभी। ऐप इंजिन है, कंप्यूट इंजिन है, कंप्यूट इंजिन का सबसे ज्यादा यूज होता है, बिकॉज यू नो व्हेनेवर यू आर गोइंग टू कॉन्फिगर योर लैपटॉप तो कंप्यूट इंजिन से होता है। क्यूबरनेटिस, क्लाउड फंक्शन, वीएमवेयर इंजिन। अच्छा, वीएमवेयर के बारे में, अच्छा हमारे सेमेस्टर में अभी आएगा सब धीरे धीरे। सो वीएमवेयर, बिग टेबल, डेटा स्टोर, फायर स्टोर, फाइल स्टोर, मेमोरी स्टोर, हर जगह स्टोरेज स्टोर, नेटवर्किंग, मतलब जो 5th सेम में बंदे हैं उनको पता होगा, बंदे बंदी जो भी है दे विल बी मतलब नोइंग दिस थिंग कि भाई सीएन, कंप्यूटर नेटवर्क्स में बहुत सारी चीजें आती है, हाइब्रिड कनेक्टिविटी, वीपीएन, जो क्लाउड डीएनएस है, सीडीएन है, नेट है, ये सब नहीं आता है ऑफ कोर्स, बट कुछ चीजें तो आती है, राउट्स, ठीक है, एक्सटर्नल आईपी एड्रेसेस, सर्वरलेस वीपीसी, मॉनिटर है, डीबगर, यू नो एरर रिपोर्टिंग, लॉगिंग, ट्रेस। अच्छा, बहुत सारी सर्विसेज, मैं इन सबका नाम नहीं लूंगा क्योंकि सबको पता है कि
कि क्या क्या चीजें यूज होगी वो आपको धीरे धीरे पता चलेगा। अच्छा, ये वीडियो इंटेलिजेंस, सारी चीजें नई नई दिखती है जब भी हम ओपन करते हैं। गेम सर्वर्स जो लोग गेम बनाते हैं उनके लिए, क्लाउड मैप्स अगर उनको एपीआई चाहिए, इंटीग्रेशन है तो डायरेक्ट यहाँ पे चीजें अवेलेबल है। अगर कुछ चीजें मान लो कि आपको नहीं मिल रही है लेकिन आपको लगता है कि आपको यूट्यूब इंटीग्रेशन चाहिए, सो यू कैन इजिली सर्च हियर। देखो यहाँ पे आ गए, यूट्यूब एनालिटिक्स एपीआई, यूट्यूब चैनल ट्रांसफर, कंटेंट ओनर, बहुत सारा आ गया। ठीक है, सो दीज आर द थिंग्स। ये बहुत स्मार्ट सर्च है, जैसे गूगल का जो मेन यू कहते हैं यूएसपी है, सर्चिंग इज द बेस्ट थिंग वहां पे उनके पास। ठीक है, तो यहाँ पे आप कुछ भी सर्च करते हो प्रोडक्ट और रिसोर्सेज से रिलेटेड आपको सब चीजें मिल जाएगी। अच्छा, टिल नाउ एवरीबडी वॉज विथ मी, पांच जने भाग गए या फिर मे बी इंटरनेट कनेक्टिविटी इश्यू, एवरीथिंग वॉज क्लियर गाइस, मतलब ठीक था ना? कुछ भी क्वेश्चन हो ना यू कैन आस्क। अच्छा, वी डिड द सेम बट वी डिडंट गेट क्रेडिट्स, व्हाई इट इज दैट? शांत श्रेयास पुत्र। अच्छा, क्या इसमें पता है, अभी कुछ चीजें इसमें नीचे बाकी है वो अपन कंप्लीट कर देते हैं, फिर अगर क्रेडिट नहीं आता है ना तो मैं सबकी चीजें रिजोल्व करता हूँ। अगर नहीं आते वापस से क्रेडिट ना तो मैं दे दूंगा। ठीक है, आपको ईमेल तो आ गया है ना? हैव यू गॉट द ईमेल श्रेयस? अमेजिंग। बस तो तुम मतलब मजे करो यार, मैं तुम्हें क्रेडिट दे दूंगा, बराबर? डोंट वरी अबाउट इट, क्रेडिट तो हाथ का मैल है, आई विल गिव इट। सो ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन कर दी है। रोल्स और परमिशन आईएम आइडेंटिटी से पता चलती है, मैंने अभी अभी आपको बता दिया है। सो ये जीआईएफ आपको देखने की जरूरत नहीं है, बहुत ब्लर है, गंदी है। चलो टेस्ट योर स्किल। अच्छा, इंग्लिश इन्होंने बहुत भारी वाली लिखी है तो आई विल रीड इट आउट और मैं हिंदी में एक्सप्लेन ट्राई करूंगा। ऑफर्स क्विक एक्सेस टू द प्लेटफॉर्म सर्विसेज एंड ऑल्सो आउटलाइंस इज ऑफरिंग। सिंपल चीज है, गूगल क्लाउड की सारी सर्विसेज किधर पता चलती है? नेविगेशन मेनू में। ऐसा सीधा सीधा नहीं लिख सकते कि वेयर डू वी फाइंड ऑल सर्विसेज। प्रिमिटिव रोल सेट प्रोजेक्ट लेवल परमिशन एंड अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड दे कंट्रोल एक्सेस एंड मैनेजमेंट टू ऑल द क्लाउड सर्विसेज। क्या मस्त का लिखा है, लेकिन इसका सिंपल मतलब ये है कि जब तक मैं बोलू ना तब तक का क्या आप मेरी गूगल ड्राइव से डेटा उठा सकते हो? नहीं रे, तो मतलब इसमें यही लिखा है कि आप नहीं कर सकते। ट्रू। नाउ यहाँ पे लिखा है कि सबको आपको व्यू और परमिशन दे चुके हैं। मेरी कंपनी है, मैंने एक ड्राइव बनाया, उसके अंदर एक फोल्डर बनाया और मेरे सारे एम्प्लॉयज को मैंने व्यू और परमिशन दे दी। मतलब आप सिर्फ देख सकते हो कि ड्राइव के फोल्डर के क्या है, लेकिन कुछ बंदे ऐसे उनको मैंने बोला कि तुम्हें ये फाइल पे काम करना है, तुम्हें ये फाइल पे काम करना है, तो उन दो बंदों को मुझे क्या देना पड़ेगा? एडिटर का रोल देना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं वैसे तो आंसर एडिटर आएगा, लेकिन लेट अस डू, मैं ये करता हूं तो ऐसा रॉन्ग आएगा, डरने का नहीं, इससे आपके क्रेडिट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ठीक है, तो डोंट वरी अबाउट इट। अगर आपने ऐसा गलत किया और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि क्रेडिट पे असर हो रहा है तो डेट इज नॉट ट्रू। अभी एडिटर पे क्लिक करते हैं। अच्छा, सही है, ठीक है, दैट इज गुड। एपीआई और सर्विसेज, अभी एपीआई और सर्विसेज क्या चीज है, तो मैंने बोला कि आप बहुत सारा एपीआई, अच्छा मैं एपीआई का बता देता हूँ क्या है। वो कलरफुल प्लेटफॉर्म है, लोगों को देखने में मजा आएगा। लेट मी जस्ट शो इट टू यू गाइस, सो यू कैन हैव अ यू नो व्यू ऑफ हाउ इट लुक्स। ये तो डैशबोर्ड आ गया, लाइब्रेरी देखो ये कलरफुल है। अरे वाह, देखा, मैप्स का एसडीके मिलेगा, डायलॉग फ्लो, क्लाउड विजन एपीआई, ये सब मशीन लर्निंग के चोचले। जी शूट अगर कोई यूज करता है और उसमें कुछ चेंजेस आपको करना है, यूट्यूब में कोई मजे ले रहा है, कोई सोशल मीडिया पे मतलब गूगल प्लस की एपीआई यूज करके कुछ बनाना चाहता है, दे कैन डू दिस स्टफ। ठीक है, एडसेंस की एपीआई मिल जाएगी यहाँ पे, एडवर्टाइजमेंट वगैरह, राइट, मोबाइल के एप्लीकेशन से रिलेटेड हर एक चीज का यहाँ पे बहुत कुछ मिल जाएगा। नहीं भी मिलता, देखो यहाँ पे तो लिखा है पब्लिकली 304 मतलब एपीआई यहाँ पे इन्होंने अवेलेबल करवाई है। सो यू कैन सर्च द सर्विसेस, मैंने जैसे बोला सर्चिंग इज द बेस्ट थिंग, गूगल कैन ऑफर इट टू यू, सो यहाँ पे आप ये चीज कर सकते हो। ठीक है, सो एपीआई एंड सर्विसेज का प्लेटफॉर्म है, यानी कि अभी एप्लीकेशन के अंदर आपको ऐसी कोई चीज इंटीग्रेट करनी है जो कुछ लोगों ने ऑलरेडी बना दी है, तो वो हम एपीआई से एनेबल कर सकते हैं। नाउ लेट अस टेस्ट अवर अंडरस्टैंडिंग। सो अगर आप क्विक लैब स्टार्ट करते हो तो आपको क्या कोई एपीआई एनेबल करनी पड़ी? नहीं, अपन ने कोई एपीआई एनेबल नहीं की, लेकिन फिर भी मैं ट्रू कर रहा हूं क्योंकि देखना है कि गलत आंसर आया तो अच्छा हाँ फॉल्स होगा।
एक ही ऑप्शन था इसलिए, बाकी जस्ट आई एम शोइंग इट टू यू कि इससे क्रेडिट पे आपका कोई असर नहीं पड़ेगा. क्लाउड शेल. अच्छा, हाउ मेनी ऑफ यू हैव यूज्ड वो क्या कहते हैं कंप्यूटर के अंदर सीएमडी? सीएमडी पढ़ा भी होगा शायद, ऑफ कोर्स पढ़ा होगा. विंडोज पावर शेल. वो भाई सीएमडी सीधा बोलो, कमांड लाइन इंटरप्रेट. ये क्या कहते हैं इसको, ये कमांड लाइन लिखते हैं ना, ये वाला प्रॉम्प्ट जो आता है, कमांड प्रॉम्प्ट. हाँ ये वाला कमांड प्रॉम्प्ट. सरस राहुल तन्ना. सेम एस सीएमडी. यस सीएमडी, सेम एस सीएमडी. यू आर गोइंग टू सीट हियर. यहां पे आएगा गूगल क्लाउड शेल. लेट मी जस्ट शो यू हियर. अच्छा यहाँ पे है ना, देर माइट बी अ पॉसिबिलिटी. यहाँ पे अगर आप कोई कोड लिखोगे ना, तो यहाँ पे आपका लिख के आएगा कि देर इज नो अकाउंट साइंड इन. ऐसा कुछ आए तो लैब को आराम से एंड कर देना, वापस से स्टार्ट करना पड़ेगा, बिकॉज दैट काइंड कैन बी एरर. सो हर एक लैब स्टार्ट होगी ना, तब सबसे पहला कोड आपको ये लिखने को आएगा, गूगल जी क्लाउड ऑथ लिस्ट. मतलब कितने लोगों यहाँ पे, ये ऑथेंटिकेशन लिस्ट यहाँ पे लिख के आएगी. सी आई एम जस्ट डूइंग इट. अगर मेरा ऐसा एरर आया, आई नीड टू एंड द लैब, यहाँ पे ऑथोराइज करूंगा. ओके, यहाँ पे एक्टिव अकाउंट यहाँ पे एक दिख रहा है. इट माइट बी पॉसिबिलिटी, देखो डरना मत, इट माइट बी पॉसिबिलिटी कि यहाँ पे कुछ भी ना है, ऐसा लगे कि कोई एक्टिव अकाउंट है ही नहीं. वैसे ये तो एक ऐसी गाली देने वाली बात हो गई, क्योंकि यहाँ पे तो साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे एक एक्टिव अकाउंट है, फिर भी यहाँ पे अगर एक्टिव अकाउंट ना दिखे, सो देर इज नो नीड टू वरी, बिकॉज ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि यहाँ पे कुछ एरर आए. तो यू जस्ट यू नो क्लोज दिस स्टेप, देन एंड द लैब, स्टार्ट इट अगेन, क्योंकि ये वाला फर्स्ट तो फ्री है. सो ऐसा आ गया, दिस इज द आउटपुट. तो इसको भी कॉपी करके डालना मत, उधर कॉपी करने का बोला, मतलब सोच के करने का. इधर कोड है ना, वो कोड कर कॉपी करने का, आउटपुट कॉपी करके वहां पे नहीं पेस्ट करने का. ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू रन दिस. ये टच कमांड क्या है सबको पता है, नहीं पता है तो बता देता हूँ. इट क्रिएट्स अ फाइल. अपने खुद के सिस्टम में भी आप ट्राई कर सकते हो ये कमांड. ये शायद है ना टच कमांड, उसमें यूज होगा अपना लिनक्स वाले में, और इसमें भी शायद होता होगा. सो मैं सीएमडी यूज नहीं करता हूँ ऑनेस्टली गाइस. तो ये जो है ना टच कमांड, उससे एक नया फाइल क्रिएट हो जाता है, एम्प्टी फाइल नहीं हो तो क्रिएट होता है. ठीक है, सो इट हैज क्रिएटेड. अभी पता कैसे चलेगा, तो यू कैन लिस्ट ऑल द फाइल्स बाय यूजिंग एलएस कमांड. पता चल गया यहाँ पे एक फाइल क्रिएट हुआ है, दिखा है? यस एवरीबडी कैन सी आई गेस. सबको दिखा क्या? इट वॉज फाइन. यस ग्रेट ग्रेट. So after doing that stuff, I want to add something. ठीक है, मतलब इस फाइल के अंदर मुझे भी कुछ लिखना है. तो हम जनरली क्या करते हैं, TXT editor ओपन करके धड़ाधड़ लिखना चालू कर देते हैं. पर यहाँ पे तुम वर्चुअली काम कर रहे हो. वर्चुअली काम करने का मतलब यू शुड अंडरस्टैंड दैट आप यहाँ पे बैठे हो, लेकिन सिलिकॉन वैली का कंप्यूटर एक्सेस करना है. तो वहां का अगर टेक्स्ट एडिटर ओपन करना है, तो हमारे पास नैनो टेक्स्ट एडिटर होता है. सो यू आर गोइंग टू यूज दिस नैनो टेक्स्ट एडिटर. उसमें कौन सी लाइन ऐड करनी है अभी, उसमें अपने को कोई फालतू लाइन ऐड नहीं करनी है. जो यहाँ पे दिया गया है ना, वही चीज वहां पे ऐड करना. प्लीज रिमेम्बर, डोंट ऐड यू नो रबिश स्टफ इफ अंटिल एंड अनलेस इट इज नॉट स्पेसिफाइड कि यू कैन पुट द लाइन एज पर योर प्रेफरेंस. यूज वॉट एवर द कंटेंट इज बींग प्रोवाइडेड इन द लैब. कंट्रोल एक्स, वो तो एग्जिट पे आएगा. सॉरी आई एम सॉरी, कंट्रोल ओ. लेट मी जस्ट डू इट अगेन. सॉरी, ओके. सो कंट्रोल ओ करना है, इससे फाइल सेव होगा. नाउ ये जो दिख रहा है यहाँ पे, आप फाइल का नाम चेंज कर सकते हो फॉर अ टाइम, जैसे सेव एज करते हैं ना वैसा वाला, बट वी नीड नॉट टू चेंज इट. तो सीधा एंटर प्रेस करना है, तो फाइल अच्छे से वो लाइन राइट हो गई. अब इससे बाहर निकलना है, तो कंट्रोल एक्स, यू विल बी आउट ऑफ दिस नैनो शेल. सॉरी नैनो टेक्स्ट एडिटर. नाउ अभी वो चीज देखनी है, तो अपन लिनक्स में भी कैट कमांड यूज करते हैं. सो मतलब उस फाइल के अंदर क्या चीज है वो देखना है, क्या लिखा था. तो वी कैन यूज द कैट कमांड. अगर ये आ गया, मतलब माशाल्लाह आपने ये काम कंप्लीट कर लिया, ग्रेट. नाउ एंडिंग योर लैब.
फिर से एक और इंस्ट्रक्शन है, लैब एंड करते वक्त 5-6 बार इसको प्रेस मत करना, इट इज नॉट नेसेसरी एट ऑल, वन टाइम करो। बहुत ज्यादा लोड ले रहा हूं ना तो यहाँ पे रिफ्रेश कर देने का, रिफ्रेश करोगे ना तो एंड हो गया होगा ना तो आपको पता चल जाएगा, अगर एंड नहीं हुआ होगा तो वापस एंड पे क्लिक कर देना, हो जाएगा। अब मैंने पहले ही बोला था कि हर एक लैब पे 20 या ऐसा मिनट ज्यादा ही दिया होता है, सो इट इज नॉट नेसेसरी। सो टाइमिंग का टेंशन लेने का नहीं, कोई भी लैब कंप्लीट करते हुए डोंट टेक एनी स्ट्रेस अबाउट टाइम, यू हैव गुड टाइम। अगर आप पूरा पढ़ के भी करोगे ना तब भी आराम से कंप्लीट होगा, जस्ट एंड द लैब, ओके करो, अच्छा वाला रेटिंग दो, कमेंट आती है तो कर लो, नाइस लैब्स, एंड जस्ट सबमिट इट, थैंक्स फॉर रिव्यूइंग दिस लैब। अभी फटाफट इधर भाग के देखो मत, हुआ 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 क्रेडिट्स आए, ऐसा नहीं होगा, यू विल हैव टू वेट, रिफ्रेश करो पहले तो इस स्टेप को, पहले चेक करो अच्छे से ये एंड हो गया था, ओके। यू जस्ट क्लिक ऑन दिस बैक बटन, यहां पे अगर ग्रीन ना दिखे, अचानक से ग्रीन ना दिखे तो इसको रिफ्रेश मारो, तो क्या होगा कि यहाँ पे ग्रीन टिक दिख जाएगा। वैसे क्या होता है, ऐसा होता है, ये खाली जो दिख रहा है ना वैसा हो रहा है, सो दिस ग्रीन टिक विल बी देयर। सो ग्रीन टिक आ गया मतलब आपने लैब सक्सेसफुली कंप्लीट किया है। दो चार बार रीलोड करोगे देन यू विल बी एबल टू सी योर क्रेडिट्स, और 5 मिनट के बाद, नॉट इमीडिएटली, ओके। अभी जो मैंने ये कोड यूज किया था इट वॉज अ डेमो कोड, तो मुझे मालूम नहीं है कि अभी ये काम करेगा कि नहीं, क्योंकि ये हम सारे फैसिलिटेटर्स के बीच में एक सिंगल कोड था। आपको सबको शायद कोड आया होगा, आई डोंट नो वेदर इट इज यूनिक और सेम, बट इट इज जस्ट फॉर वन टाइम यूज। सो ओके, लेट अस सी अगर वो डेमो कोड वर्क करता है और हमें आता है कोड या नहीं, मतलब क्रेडिट्स। अच्छा एक और चीज मैं यहाँ पे बता दूं, ये जो है ना ये एक्सपायरी डेट्स है आपके क्रेडिट्स का, प्राइस पे ध्यान मत दो क्योंकि आपको फोकट में मिला है, मुझे भी, और इस डेट या इस टाइम को आपको अलॉटमेंट हुआ है, कौन से अकाउंट के साथ एसोसिएटेड है वो यहाँ पे दिखेगा, राइट। सो दीज थिंग्स आर लिटिल बिट इंपॉर्टेंट। अच्छा अगर आपके पास ज्यादा क्रेडिट है तो मैं अपने क्रेडिट्स अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्रिएट अ शेयर ग्रुप, एक शेयरिंग ग्रुप बना के मैं वो क्रेडिट उस ग्रुप को दे सकता हूँ, जैसे हमको ये सबको एक क्रेडिट मिला है वो ऐसे ही मिला है कि भाई एक ग्रुप क्रिएट कर दिया गया अपना और उसमें अपने को क्रेडिट मिला। सो मैंने ये लैब बहुत बार कंप्लीट किया है और मैंने कोड 2-4 बार यूज किया है, वैसे वन टाइम यूज था, सो आई डोंट नो वेदर इट विल बी एडेड और नॉट। ये 26 सितंबर को ऐड हो गया था, अच्छा 600 क्रेडिट, अच्छा मेरे को देखो ये 600 क्रेडिट पहले ऐड हो चुके हैं, so I don't think it will give me another credits. So this way you will get the credits. अभी इसमें अगर आपको कोई question है you can quickly ask me. बिंदास माइक ऑन करके मतलब आप बोल सकते हो, क्रेडिट ना मिले ना तो डोंट वरी अबाउट इट, बिकॉज गूगल वालों को खुद को नहीं पता है कि क्रेडिट मतलब कब मिलते हैं, कैसे मिलते हैं और कितने एरर के बाद मिलते हैं, तो उसके बारे में आप चिंता मत करो, राइट। इफ क्रेडिट नहीं मिलता है ना तो मैं एक छोटा सा शेयर ग्रुप बना दूंगा और मैं थोड़े और क्रेडिट ले लूंगा और आप सबके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। सो डोंट वरी अबाउट इट। अच्छा ये क्रेडिट बढ़ेंगे नहीं अभी, मुझे नहीं लगता। तो वेट फॉर 5 to 10 minutes, अगर क्रेडिट नहीं बढ़ते है ना ये सारे स्टेप कंप्लीट करने के बाद, और ये मैंने बोला ना बार बार URL चेक कर लेने का, देन पिंग मी, ठीक है। मैं वो क्रेडिट का जमेला है, आई गॉट 9 credits सो आई कैन स्टार्ट द लैब। हाँ इफ यू हैव गॉट 9 credits उसका मतलब है इनिशियली आपको सिर्फ 9 credits मिलेंगे, जैसे जैसे आप आई डिडंट गेट द इनिशियल 9 credits, ओके श्रेयस ट्राई दिस अगेन, या फिर DSC के किसी भी टीम मेंबर को कॉन्टेक्ट करके एक बार तुम ये चेक करवा लो वाई यू आर नॉट गेटिंग द क्रेडिट्स, टेल यू इफ यू आर फेसिंग द इशू, देन we will resolve it, we'll try to resolve it, मैं शेयर कर दूंगा क्रेडिट्स, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट। हाँ 9 credits मिल गए then you can start the lab, फटाफट से ये lab start करोगे, जैसे ही first lab शायद complete होगा ना उसके बाद 600 credits automatically आपके account में add हो जाएंगे। So सारी lab बस इसी way से करनी है, बीच में lab manual होगा और वो lab manual को आपको follow करना है।
अच्छे से ठीक है. इवन आई गॉट 9 क्रेडिट्स, नाउ आई लेफ्ट विथ 1, बट हाउ शुड आई प्रोसीड. मतलब 9 क्रेडिट्स मिले थे, अभी आपके पास सिर्फ एक ही क्रेडिट बचा, ऐसा? इज इट द क्वेश्चन ऋषभ? ओके सो अच्छा, पहली बात तो ये, 9 क्रेडिट खाया किधर तूने? आई मीन पहला लैब तो फ्री है, आई यूज इट. ओके दैट इज फाइन ऋषभ, बट इसमें जो इंस्ट्रक्शंस दी गई है यू हैव टू फॉलो इट. जस्ट ईमेल में क्या लिखा है, 9 क्रेडिट्स तो आपको इनिशियली आपको मिल जाएंगे इफ यू हैव एनरोल्ड एंड इफ यू हैव गॉट दी यू नो ईमेल एंड ऑल दैट स्टफ. सो आफ्टर गेटिंग दोज 9 क्रेडिट्स यू हैव टू फर्स्ट कंप्लीट द इंट्रोडक्टरी लैब जो फोकट में दी गई है. इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. जो फ्री ऑफ कॉस्ट वाली लैब है वो जैसे ही आप कंप्लीट करोगे आपको $600 वाली क्रेडिट्स मिल जाएगी. हाँ हाँ बोल भाई. एक्चुअली तेरे तक हैपन इज दिस के क्रेडिट्स आ गए थे 9 क्रेडिट्स, लेकिन उसके बाद जो इंट्रोडक्टरी जो लैब है वो भी मैंने कंप्लीट की है, लेकिन जो लैब्स थे वो कंप्लीट करते जा रहा था जो भी वो क्वेस्ट में थी. हाँ दैट इज नाउ आई एम लेफ्ट विद 1 क्रेडिट. सो दैट इज द प्रॉब्लम यू डिड ना, दैट इज व्हाट आई एम सेइंग. आफ्टर कंप्लीटिंग फर्स्ट लैब इफ यू आर नॉट गेटिंग क्रेडिट्स दैट मींस यू हैव डन सम और द अदर थिंग रॉन्ग, बिकॉज़ यू नो एरर था तब तक था, अभी तो रिजोल्व हो चुका है. ठीक है सो यू कैन यू नो क्विकली डू दैट फर्स्ट लैब अगेन. जैसे वहां पे ईमेल में इंस्ट्रक्शन दिया ना वैसे वापस से आप फॉलो करो, वो कंप्लीट हो जाए. जैसे मैंने बोला कीप रिफ्रेशिंग द टैब. अच्छा अभी भी मेरा स्क्रीन शेयर्ड है, लेट मी जस्ट सी इफ आई गॉट द क्रेडिट्स और नॉट. अभी भी मुझे भी नहीं मिला है. सो दिस वॉज एक्चुअली द डेमो वो था, तो डेमो में तो पता नहीं क्या होता है मिलेगा या नहीं. अच्छा ठीक है चलो देखो मिलता है या नहीं, दैट इज फाइन. सो यू नो स्टार्ट डूइंग इट वंस अगेन एंड वो जो प्रोसेस है कंप्लीट हो जाए उसके बाद भी अगर ऋषभ क्रेडिट नहीं मिलते ना, डू पिंग मी वंस, आई विल हेल्प यू आउट, डोंट वरी अबाउट इट. क्रेडिट का तो मैंने बोला ना हाथ का मेल है, वी विल डू इट. अनरोलिंग कैन सॉल्व द 9 क्रेडिट्स कॉज नॉट जस्ट मी बट माई अनदर फ्रेंड ऑल्सो इज द सेम इशू. पहले तो फ्रेंड से ना रिजोल्व करना मैं तो कहता हूँ बंद ही कर दो, क्योंकि इसमें होता क्या है, व्हाट विल हैपन श्रेयस यू नो व्हेन एवर यू विल स्टार्ट द वर्क ना, तो अपन ने जो किया होता ना वही अपन फ्रेंड को बोलते हैं करने को. सो इट विल आइडेंटिकली यू नो गिव अ लॉस टू योर फ्रेंड और योर सेल्फ इट सेल्फ, क्योंकि क्या है कि जो तुमने नहीं किया वो उसने भी नहीं किया है, मतलब कि दोनों ने सेम गलती की है. मे बी दिस कैन बी द इशू. अगर पहले ही 9 क्रेडिट नहीं मिलते देन ट्राई टू फॉलो द स्टेप्स विच आर बीइंग प्रोवाइडेड इन द ईमेल. मैंने बोला अगर नहीं होता है किसी भी डीएससी मेंबर से कॉन्टेक्ट करो और हियर इज माई नंबर, डोंट कॉल मी, मैसेज मी, आई विल रिवर्ट इट टू यू और मैं रिप्लाई देता हूँ. सो डू व्हाट्सएप मी, आई विल रिप्लाई टू यू और मैं रिजोल्व करूंगा, ट्राई करूंगा, बट डोंट कॉल मी. और अच्छा कॉल किया ना तो मैंने अकाउंट ब्लॉक करवा देना है तुम लोगों का. तो ट्राई करना कि मैसेज करो, आई विल हेल्प यू आउट फॉर श्योर. नहीं मिलते क्रेडिट डोंट वरी अबाउट इट, बिकॉज बहुत इजी काम है क्रेडिट लेना, कहीं से भी वो मिल जाएंगे. इट डजंट शो एनी बेसिस ऑफ द. अच्छा कुशल ने तो सॉल्यूशन दिया है. अच्छा सॉल्यूशन है, क्वेश्चन है. इट विल शो अ बैज इन प्रोफाइल आफ्टर अ क्वेस्ट कंप्लीशन और लैब कंप्लीशन. आई हैव कंप्लीटेड 8 लैब्स. It doesn't show any badge of that labs. Labs का तो कोई badge होता नहीं है पहली चीज. I got directly 600 credits in total. Congratulations, मुबारक हो, आपको credits हुए हैं. अच्छा badges की बात है ना तो वो तो अपने को quest complete करने के बाद मिलता है. मतलब most probably होता है कि वो quest complete करो या particular track complete करो तब मिलता है. You won't get badges for labs. So labs का तो तुम छोड़ ही दो. Okay. सो प्लीज नोट दिस स्टफ, दैट वॉज अ गुड क्वेश्चन, बिकॉज लैब्स कंप्लीट करने पर आपको बैज नहीं मिलेगा, बट हाँ यू विल गेट टू नो कि कितने लैब्स कंप्लीट किए. कहाँ गया वो लर्निंग. हाँ कितने लैब्स कंप्लीट किए ना, दैट यू विल सी इट इन द पब्लिक प्रोफाइल. जैसे कि टोटल 97 लैब्स मैंने कंप्लीट किए, सो यू कैन सी हियर कितने लैब कंप्लीट हुए, इतने क्वेस्ट कंप्लीट हुए यहाँ पे दिखेगा.
एनी क्वेश्चन गाइस, बिकॉज 6:30 से ऊपर 15 मिनट हुए एंड आई डोंट वांट टू टेक मोर ऑफ योर टाइम. हम क्वेश्चन एंड आंसर में लगा सकते हैं. इफ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चन ना, यू मे लीव प्लीज. थैंक यू गाइस फॉर ज्वाइनिंग, साइनिंग ऑफ द सेशन. And you will get feedback form within 5 to 10 minutes. So please fill that. Yeah, please fill out the feedback form. Yeah. And if you have any questions, you can write it here, or you can talk directly. 600 credits are enough for labs. Yes, Manthan. 600 credits are enough for lab. ज़्यादा चाहिए? We can get it. Don't worry. Yeah. Hey, Titak, Joy here. हाँ बोल भाई. हाँ एक्चुअली मेरे ऑलमोस्ट सारे क्वेस्ट कंप्लीट हो गए. लाइक ट्रैक 1 एंड ट्रैक 2 का मैं लास्ट क्वेस्ट पे हूँ. सो उसमें क्या है, एक्चुअली ट्रैक 1 में दो लैब्स में इशू है. लाइक लैब्स में ही हाँ वो इशू है जो है. अच्छा हाँ, वो भी अच्छा पॉइंट निकाला. ये लोग तो भाग गए, मैंने बोल दिया. कोई बात नहीं, आई विल फॉरवर्ड ए ईमेल टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स. ये लैब में जो इशू है ना, दैट विल बी रिजॉल्व विद इन सम टाइम. मतलब इससे पहले हो जाएगा. अगर मान लो कि ये पूरे 30 दिन से पहले अगर लैब का वो इश्यू रिजोल्व नहीं होता है ना, तो भी आपको स्वैग्स या फिर गुडीज जो है वो मिल जाएंगे. रीजन बिहाइंड दिस बिकॉज इट इज द इश्यू ऑफ फ्रॉम क्विक लैब्स टीम. सो अपना तो कुछ है नहीं उसमें. तो अगर वो इश्यू आता है देन इट्स फाइन. तो वो हम रिजोल्व करवा लेंगे. स्टिल जो है, मेरे को एक बार बताना कि वो कौन से लैब्स है, सो दैट आई कैन कन्फर्म विद द टीम. हाँ श्योर. लास्ट क्वेस्ट का लास्ट लैब है वैसे तो. अच्छा ठीक है, तो वो भी मैं एक बार देख लूंगा. सो व्हाट विल हैपन कि इन सब लोगों को भी इशू ना हो और मैं भी एक बार देख लूं और वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा आगे का. उसमें भी बहुत माइनर एरर है. लाइक उनकी प्रोग्रामिंग मिस्टेक है, खाली एक वर्जन गलत दे दिया है उन लोग ने कुबरनेटिस में. ओके ओके, लेट अस सी दैट. ये तो अपन मेरे तो सर के ऊपर से जाएगा, लेकिन I will ask the correspondence team, और उनसे जो भी अपने को मिलता है ना, I didn't receive that code, only get confirmation code. एक मिनट के शो. Thanks जो ये बताने के लिए. अपन ये सबको ईमेल में फॉरवर्ड कर दूंगा. और आगे कुछ भी ऐसा लैब में इशू आता है, क्वेस्ट में इशू आता है, डू लेट मी नो एवरीबडी, है ना. देन द कोड गिवन इन अवर ईमेल्स कैन बी यूज ओनली वंस. यस सौरभ, ऐसा लिखा हुआ है वहां पे. सो if you have used that code more than once, it might be a possibility that you will not receive the credits. Agar aisa kuch issue aata hai that credit nahi mil raha hai and you have got frustrated, just do ping me once. We will try to resolve that issue. I didn't receive that code, only get confirmation code. Kono baat nahi bagua. Acha code nahi mila, confirmation code, ye kya baat hai? Keshav please unmute aur mujhe batao na beta, kya hua hai? If you can unmute, otherwise can you just clear up your question? तो मुझे समझ में आ जाए मस्त. तीर्थक. हाँ तीर्थक, actually पहला जब ने mail आउट तो ना एमआर कोड नहीं आता, direct credits आउट था. I think ये वो issue चाहिए. हाँ बस तो जो भाई credit मड़ी क्या जाए, मतलब बिंदास मजा करो. तो you have finally crossed the great way. Even मारा नाम कोड नहीं आया, हमारा पर direct credit आ जाए, हमारा कोई access कोड नहीं. See, एक मिनट. There are three possibilities. First, you will get a link. एक link मर से link पर क्लिक करवानू, एक lab complete करवानी, तो credit अपना में install था जे, मतलब आ भी जाए जे. बराबर जे. जो वे ये थे के केशव, you want to speak? Yes, मैं कह रहा था जो आपने वो code starting में copy paste किया था ना, मेरे पास वो code नहीं है, मेरे पास सिर्फ confirmation code आया है. हाँ confirmation link आया होगा. Link आया है क्या कोई? नहीं लिंक नहीं है, मेरे पास सिर्फ कोड आया है कि यू आर रजिस्टर्ड नाउ सक्सेसफुली, और नीचे आया फॉर रेफरेंस हियर योर कंफर्मेशन नंबर बस. अच्छा सुनो, ये मेरा नंबर है, मैं वापस से कॉपी पेस्टिंग इन द. अच्छा मैं ऊपर मंथन और सौरभ में ये क्वेश्चन देख लेता हूँ एक ही बार. एक मिनट, लेट मी जस्ट रिजॉल्व दिस. अच्छा केशव, एक काम करना, मेरी स्क्रीन अभी भी यहाँ पे शेयर्ड है, तो क्रेडिट्स पे यहाँ पे ऐसे क्लिक करना और मुझे इसका स्क्रीनशॉट भेज देना स्क्रीन का, मेरे व्हाट्सएप पे. ओके ओके, है ना. अगर कुछ इश्यू होगा देन अपन वो रिजॉल्व कर लेंगे.
ठीक है। अच्छा मैं क्या बता रहा था, देखो फर्स्ट चीज ऐसी है कि आपको शायद है ना ईमेल आया होगा जिसमें एक लिंक होगा, लिंक पे क्लिक करने पर फर्स्ट लैब कंप्लीट करने पर 600 क्रेडिट मिलता हो ऐसा लिखा होगा। दूसरा चीज ये है कि ऐसी पॉसिबिलिटी है कि देखो यहाँ पे टोटल तीन वेव गए थे, तीन ईमेल के वेव गए थे, फर्स्ट ईमेल के वेव में लिंक गई, दूसरा ईमेल जो गया ना उन लोगों को डायरेक्ट क्रेडिट ऐड हुए अपने अकाउंट के अंदर, और तीसरा जो ईमेल वेव गया ना उसके अंदर तो मतलब इन सबको जैसे मैंने कोड कॉपी पेस्ट किया ना वैसा कोड गया है। ओके अच्छा अभी मैं यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ। आई डिडंट रिसीव दैट कोड, अच्छा वो तो हो गया। द कोड गिवन इन अवर ईमेल्स कैन बी यूज्ड ओनली वंस, यस सौरभ इट कैन बी यूज्ड ओनली वंस। अगर एक से ज्यादा बार यूज किया हो तो शायद क्रेडिट ना भी मिले, नहीं मिलते हैं डू पिंग मी आई विल हेल्प। समटाइम्स इन लैब देयर इज इश्यू वी कांट मूव ऑन सो वी कैन फिनिश और नॉट दैट लैब। भाई देखो ऐसा तो कोई इशू है नहीं, जॉय ने बताया वो वर्जन वाला जो इशू है क्यूबरनेटिस का, दैट कैन बी रिजॉल्व्ड बाय द टीम ऑफ क्विक लैब, दैट इज नॉट इन अवर हैंड। लेकिन ऐसा कोई इशू नहीं है कि अच्छा कुछ लैब में इशू है और हम मतलब नहीं कर पा रहे। सी दैट थिंग यू माइट हैव टू लर्न, वो चीज शायद ऐसी है तुम्हें नहीं आती तो तुम्हें करनी पड़ेगी। ओके वो स्टेप्स आप अच्छे से फॉलो करोगे तो तुम्हें पता चलेगा, बट यू कांट मूव ऑन। मतलब वो अगर लैब कंप्लीट नहीं होती है, वो लैब अधूरी रह जाती है, देन यू आर नॉट एलिजिबल फॉर द क्वेस्ट। अगर मान लो कि ऐसा कुछ इश्यू आता है कि तुम्हें नहीं आ रहा है, तुम्हें फा ही नहीं रहा है कुछ काम करना, तो तुम हेल्प ले सकते हो डीएससी के टीम मेंबर्स की। ठीक है यू कैन कॉन्टेक्ट अस वाया दैट जो अच्छा वो लिंक दिया था dsc.community, वो वाला हित लास्ट में डाल देना एक बार, अभी मत डालना। सम सेम गॉट क्रेडिट डायरेक्ट क्रेडिट्स, ओके अच्छा डायरेक्ट क्रेडिट्स भी मिल गए, दैट इज बेस्ट थिंग, यू कैन मूव अहेड। आई यूज द कोड जस्ट टू व्यू स्टफ अराउंड सो वोंट आई गेट क्रेडिट। नहीं सौरभ ऐसा कुछ नहीं है, बट मतलब वन टाइम यूज का मतलब ये है कि एक बार अगर आपने यूज किया ना और आपको क्रेडिट मिल गए उसके बाद आप यूज नहीं कर सकते वापस से कोड। मतलब ऐसा नहीं कि 5-6 बार यूज करोगे तो 600-600 क्रेडिट एड होते जाएंगे। वन टाइम यूज का मेरा मतलब ये है कि एक बार कोड को डालो, लैब कंप्लीट करो और अगर आपको क्रेडिट मिल गए उसका मतलब वो कोड का काम खत्म हो गया। दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, यूज्ड ओनली वंस का मतलब। सो डोंट वरी अबाउट दैट, अगर देखने के लिए वो किया है तो इट्स फाइन। मैंने भी देखने के लिए 5-6 बार किया था, फिर भी मेरे को 600 क्रेडिट्स मिले, सो इट वॉज फाइन। अच्छा जॉय ने बहुत सारे अच्छा वो लैब्स ठीक है, इश्यूज विद ऑल दी थ्री लैब्स, लेट मी जस्ट कीप इट असाइड। अल्लाह किधर गया वो, हाँ सॉरी मंथन मोदी, मुझे सेकंड थैंक्स जॉय, मुझे सेकंड लैब में इशू थी कि मैंने सेम स्टेप परफॉर्म की थी लेकिन मूव ऑन नहीं हो रहा था। ओके सेकंड लैब में इशू थी कि मैंने सेम स्टेप परफॉर्म किया लेकिन मुझे रेंदे भाई मुझे ना अनम्यूट करके समझा यार, मुझे समझ नहीं आ रहा है। आई यूज दिस कोड 2 times बट आई डिडंट गेट एनी क्रेडिट। अब इसका तो क्या हो सके है, हेत ना अभी एक वो लिंक पेस्ट करेगा, उससे किसी भी डीएससी टीम मेंबर को आप बात कर सकते हो। यू नो व्हाट विल हैपन कि सब लोग अगर मुझे कांटेक्ट करेंगे ना क्रेडिट्स के लिए तो इट विल क्रिएट एन हैवॉक। सो ट्राई कि सभी मतलब अलग अलग डीएससी टीम मेंबर्स से एक बार पूछे। देखो ये डाला गया है उस लिंक पे जाके डीएससी टीम मेंबर्स के साथ ट्विटर पे या कहीं पे भी कनेक्ट होकर उनको मैसेज करो तो क्या वो लोग रिजोल्व करेंगे। अदरवाइज मैंने व्हाट्सएप नंबर मेरा छाप दिया है, यू कैन यू नो एनीबडी कैन कॉन्टेक्ट मी, बट कोई सीरियस इश्यू है देन डू लेट मी नो कि भाई कोई टीम मेंबर अगर रिप्लाई नहीं कर रहा है देन डू लेट मी नो, क्योंकि क्या है मुझे क्रेडिट्स भी संभालने हैं प्लस उन लोगों को हेल्प करनी है जिन लोगों को लैब्स करना नहीं आता है। तो यहाँ पे जितने लोग ज्वाइन हुए उसके अलावा कुछ और लोग हैं जिनको मैं स्क्रैच से सब कुछ लैब करवा रहा हूँ, राइट। सो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर मी, सो मैसेज देम वंस, नहीं रिप्लाई देते मेरे को मैसेज करना, डू व्हाट्सएप मी मुझे। अच्छा मंथन मुझे ना एक बार अनम्यूट करके ये चीज समझाओ क्या हो रहा है। हेलो हाँ मैंने जब सेकंड लैब अटेंड की थी तो उसमें वो प्रोसेस मैंने सेम की, हाँ लेकिन जब चेक माय प्रोसेस मतलब वो प्रोग्रेस किया तो उसमें एरर दिखा रही थी। हाँ तो चेक माय प्रोग्रेस में अगर एरर दिखा रही ना उसका मतलब वो सच में तुम्हारा मतलब किसी ना किसी स्टेप पे तुम मिस हुए हो, ठीक है।
वो सेकंड स्टेप क्या है कि वो चेक माय प्रोग्रेस है, कैसा सिस्टम है। मैंने पता है बार बार एक चीज बोली कि दोनों टैब जो एक दूसरे से के साथ कनेक्टेड है, तो अगर अपन है ना कोई भी चीज है ना उसमें अगर स्किप करते हैं ना तो वो वहां पे नहीं चलेगा। तो इसीलिए तो है कि मतलब क्विक लैब्स प्लेटफॉर्म ही उन्होंने इसलिए चूज किया है कि आपको सब कुछ सारे स्टेप अच्छे से आप फॉलो नहीं करोगे तो भाई वो कंप्लीट नहीं दिखाएगा, है ना। सो दैट इज द इशू। डोंट वरी मंथन, अगर कुछ इशू आता है और ऐसा कुछ होता है ना तो यहाँ पे मैंने बोला ना, ये हेत ने जो लिंक डाला है ना यहाँ पे, उस लिंक पे जाके किसी भी डीएससी टीम मेंबर को कॉन्टेक्ट करो। अगर डीएससी टीम मेंबर नहीं रिप्लाई करता है तो वापस से मैं अपना नंबर यहाँ पे डालूंगा। Do talk to me. Okay, you have to use same name as which is mentioned in tutorial. हाँ, राहुल। मैं एक्सेस कोड ना तो बच्ची तो भी क्रेडिट नहीं आया बरो, and first lab complete भी करी, तो भी ऐसे जो क्रेडिट हो भी आया। अच्छा, so same thing, DSC वालों जो आप पेज चने એના પર એકવાર જઈ આવ, લેટ મી જસ્ટ કોપી ધીસ લિંક, અને કોઈ પણ મેમ્બરને સોશિયલ મીડિયા પર છે ને એકવાર કોન્ટેક્ટ કરી નાખ। ઓકે, મેં માનવને તો કરી દીધો કોન્ટેક્ટ, માનવ છે। ઓકે ઓકે, સો હી વિલ હેલ્પ। અગર માની લે કે એમાં એ બી રિઝોલ્વ નથી થતો ને તો આઈ વિલ હેલ્પ યુ આઉટ। અગર એમાં બી મને લાગ્યું કે ભાઈ ત્યાંથી જ કંઈક ઇશ્યુ છે, દેન આઈ વિલ પ્રોવાઈડ યુ, આઈ વિલ ટ્રાય ટુ ગેટ યુ ધ ક્રેડિટ્સ, ઠીક છે। હા, અચ્છા એક મિનિટ, આ ક્રેડિટ માટે છે ને મને એક મેલ હમણાં જ આવ્યો છે, તો હું એક વાર જોઈ લઉં। સો વોટ વિલ હેપન કે તમારા બધા ડાઉટ્સ છે ને ઓટોમેટિકલી ક્લિયર થઈ જાય। 30 ડેઝ, લેટ મી જસ્ટ ચેક માય ઈમેલ ગાઈઝ, બે મિનિટ। ક્વેરીઝ રિગાર્ડિંગ ધ ઓફિસ આવર્સ, 30 ડેઝ અપડેટ્સ। ઓકે, આઈ હેવ ગોટ ધ ફોર્મ। અચ્છા, આ બધા જેટલા બી તમારા ઇશ્યુ છે ને 10 ઓક્ટોબર 7 વાગ્યા પહેલા મને કહી દેજો। અગર 10 ઓક્ટોબર સુધી આ ઇશ્યુ રહે છે ને તો મને 10 ઓક્ટોબર પહેલા મને આ વસ્તુ કહી દેજો। આઈ હેવ એન એક્સેસ જ્યાં છે ને હું અહીંયાથી બધું મતલબ ચેક કરી શકું છું, એન્ડ આઈ કેન યુ નો પ્રોવાઈડ ક્રેડિટ્સ ટુ ધોઝ સ્ટુડન્ટ્સ હુ આર નોટ ગેટિંગ। એન્ડ કોઈ બી બીજી એરર આવે છે, જેમ કે આ લેબ વાળી જે એરર હતી મોટી, જો એ જે કહ્યું એ તો ઓલરેડી અમારા ગ્રુપમાં ડિસ્કસ થઈ જ રહી છે, બટ એવી કોઈ બીજી તમને ઇશ્યુ લાગે છે દેન ડુ લેટ મી નો, તો હું એ ફોર્મમાં ફિલ કરીને મોકલી શકું છું। આઈ કેન ઓનલી ડુ દેટ સ્ટફ, સો એવા ક્રિટિકલ ઇશ્યુઝ મને વોટ્સએપ કરજો, નેમ ઓફ ધ ઇન્સ્ટન્સીસ એન્ડ સર્વર્સ। અચ્છા, ઓકે, દેટ સેમ થિંગ, ઓકે। એનીબડી એલ્સ હેવ એની ક્વેશ્ચન? 39 to 24 હો ગયે, क्या मजा आया नहीं लैब में, ऐसा आधा घंटा मैंने लंबा खींचा, पर Q&A भी अच्छा ऐसा था, तगड़ा वाला। एक्चुअली वो अच्छा है कि सबके डाउट्स क्लियर हो गए रिगार्डिंग 30 डेज प्रोग्राम। हाँ, और सबसे अच्छी बात क्या पता है, कम्युनिटी में ऐसे खुल के बोलने का, इफ यू फाइंड कि यहाँ पे मेरे अपन अपनी लैंग्वेज नहीं फाएगी तो देखो मेरी लैंग्वेज कैसी है। मैं आज से करके ऐसा बोलता हूँ, आई हैव गुड इंग्लिश, आई हैव यू नो मतलब मेरी इंग्लिश अच्छी है इन शॉर्ट, और मैं गुजराती भी अच्छी बोलता हूँ और मैं हिंदी भी अच्छी बोलता हूँ, लेकिन तीनों को मिक्स करने में जो मजा आता है ना सामने वाली ऑडियंस को, दैट इज अ डिफरेंट लेवल थिंग। सो और फैमिलियर लगता है चीजों को, तो दैट्स व्हाई। इफ यू डोंट लाइक मी भाड़ में जाऊं मुझे क्या। ओके, सो दैट्स ऑल आई थिंक, सिद्धार्थ। Very important session for us. Yes, Nandan. Haan, that is all for us. Agar kisi ko question nahi hai, then we can move ahead and leave the... Yeah. So, thank you so much, guys, for joining. And stay tuned. We will be again back with upcoming session of this cloud. Mm-hmm. So, in that, you will get more hands-on experience. So, stay connected and stay happy. Thank you. Yeah. You may leave now.